Hari. I am yes, Hari. I am professor admin ERESET. Good morning. For today, we'll be good afternoon to one and all. For today, I'll be teaching you regarding the lighting and surge protection. Totally, we are having 2 hours. Apart from lighting and surge, we will be also be touching the earthing portion also. So before going to that, first we'll see the summary. What all the topics we are going to cover today? PowerPoint has been posted in the group. You can just view it once. For summary, is here. We can see the difference between the LPD and SPD. What is the difference between LPD and SPD? Lighting protection device and surge protection device. Classes of LPD. Different classes are there. That also we'll see it. Why surge is happening? Its cause we'll see it. And different types of SPD we'll see. Its parameters. Parameters are very important, especially from refresher point of view. How you have to see the parameters and the safety tips for personal protection during lightning. क्या क्या safety precautions लेना है वो भी देखते हैं. And earthing and its values, how to measure, precautions to be taken, everything I will just cover it in this 2 hours. You can have a chat for whenever I'm getting a chat, I'll see that at the same time I will try to cover it. In this session, I want to see that though we are having about 90 to 90 slides like that, most of them are pictures. Therefore, I want to have more interaction with you. Those who are having any doubts, they can chat to me. I'll just respond to you in the chat. Okay, once the chat comes, I will try to give the feedback to you. Okay, okay. Now we'll be starting regarding the topic. For lightning and surge protection, for lightning is unknown and natural phenomenon. For lightning kab aata hai, kab jata hai, nahi malum. For whatever the protection you provide for lightning, you cannot give 100% guarantee. For you can give only 99.99%. Remaining 0.1%, once the direct lightning comes, nobody can help. Even after providing all the protections A, B, C, D, still you cannot guarantee that your equipment will be safe. Why? The reason is, when the direct lightning happens, for the lightning... Voice nahi aa rahi hai, sir. Gopal Rao? Voice is okay. Voice nahi aa rahi hai, sir. No. Aapka kuch problem hai, sir. Otherwise, the voice is okay. Wife okay hai, no problem. Sir, one more thing. Just make the screen as a bigger one, sir. Full screen. Make the screen as a full screen. Okay, sir. Done. I'll do it. Okay. Otherwise, voice is okay. Okay. For I already told you that lightning 100%, we cannot assure that we operate 100% lightning and your equipment will not get burned. It's only that I can give only 99.99%, still 1.01%, one direct lightning comes. Because one lightning to get affected, it takes some time. For example, you can take microseconds or nanoseconds. And once a direct lightning comes, it will directly impact your equipment. And for example, lightning falls directly on your equipment, means directly on your building, then nobody can save you. Hence, I cannot give 100% guarantee, even though you have provided your lighting and surge protection. There is no single technology or method of preventing the occurrence of lightning discharge. Ab tak ek single technology nahi hai. We are having I can say class 1, class 2, class 3, class A, class B, class C, class D, or type 0, type 1, type 2, type 3, like that. Ek hi parameter mein I cannot arrest lightning. I want different equipments to suppress in the course of action. Okay, for a key component say I cannot suppress your lightning. So we need for lightning ke liye ek equipment chahiye, surge ke liye kuch equipment chahiye, starting mein equipment chahiye, fir baad mein equipment mein ek component chahiye, like different components are there. Single component has not been devised till now. Hello, awaaz aa rahi hai? I hope you are getting my voice. Aa rahi hai, aa rahi. Okay, therefore you need a number of components. Okay, if you are so you need a number of components for suppressing your lightning. This already we have seen. But as I already told you, lightning protection zones are of 4 types. LPZ, lightning protection zone. LPZ ko lightning protection zone bolte hain. We are having 0A. 0A means directly exposed to atmosphere. Okay. हम डायग्राम में देखते हैं फर्क क्या है. एल पी जेड 0A एंड जेड 0B का डिफरेंस क्या, एक बार आगे देखते हैं. देन वी आर हैविंग एल पी जेड 1 एंड एल पी जेड 2. पहले क्या था, इसके बल में क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी एंड क्लास डी था.
Okay, LPZ0A and LPZ0BG is called class A, and LPZ1 is called class B. LPZ2 is for class C, and LPZ3 is for class D. Like that, it was there, but now it has been changed to LPZ. Previously, it was class A, class B, class C, class D. और एक भी एक तरीका है बोलने का type 0, type 1, type 2, type 3. Type 0 माने LPZ0. Type 1 माने LPZ1. Type 2 माने LPZ2. Type 3 माने LPZ3. वो different way में बोलते हैं, लेकिन आपका ये तो वर्डिंग तो एक ही है, उसका मीनिंग तो एक ही है. ओके, राइट. फॉर हियर वी कैन सी द डायग्राम. LPZ0A एंड Z0B देखिए आप. तो LPZ0A हम फॉर एग्जांपल बिल्डिंग के ऊपर एक लाइटनिंग एक प्रोडक्शन लगाते हैं, एक लाइटनिंग रॉड लगाते हैं. लाइटनिंग रॉड के ऊपर उसका एक शेडेड पोर्शन है. शेडेड पोर्शन ऑफ द एक्सपोज्ड एरिया इज कॉल्ड LPZ0B. अदर देन शेडेड पोर्शन इज कॉल्ड LPZ0A. ये आपको मालूम होना है. LP आउटसाइड द बिल्डिंग इज कॉल्ड LPZ0. LPZ0 में अकेला दो है, 0A एंड 0B. 0A क्या है? एंटना का शेडेड पोर्शन कहाँ कहाँ है उसको 0B बोलते हैं. कहाँ कहाँ 0B नहीं है उसको 0A बोलते हैं. मीन्स अदर देन यूर कवर्ड पोर्शन इट इज कॉल्ड LPZ0A. कवर्ड पोर्शन क्या क्या आपको आपका लाइटिंग कवर करता है उसको लाइटिंग प्रोडक्शन जोन बी बोलते हैं. नेक्स्ट LPZ1. LPZ1 इज ऑल्सो कॉल्ड क्लास बी टाइप ऑफ प्रोडक्शन. ये क्लास बी कहाँ लगाते हैं? बिल्डिंग के एंट्री में. फॉर एग्जाम्पल हम आपका यू आर हैविंग फॉर एग्जाम्पल स्टेशन मास्टर में यू विल बी हैविंग योर इक्विपमेंट्स. आपका इक्विपमेंट का हम कहाँ कहाँ आपको इनपुट में आपको सप्रेस करना है, दैट पॉइंट विल बी हैविंग योर LPZ1. नेक्स्ट LPZ2. ओके, LPZ2 कहाँ लगाते हैं? फॉर एग्जाम्पल यू आर हैविंग योर इक्विपमेंट रूम में LPZ2 लगाते हैं. LPZ1 क्या है? एंट्री पोर्शन ऑफ द बिल्डिंग LPZ1. LPZ2 क्या है? आपका रूम के सामने. फॉर एग्जाम्पल यू आर हैविंग योर इक्विपमेंट रूम एक्सचेंज में रूम में आप LPZ2 लगाते हैं, और इक्विपमेंट के अंदर एंड व्हेन इट्स गोइंग टू द लोड विल बी कीपिंग योर LPZ3. अगेन मैं बोलता हूँ, लाइटिंग प्रोडक्शन जोन इट्स कॉल्ड क्लास ए, LPZ1 इज कॉल्ड क्लास बी, LPZ2 इज फॉर क्लास सी, LPZ3 is for class D type of production. LPZ is for outside the building, and LPZ1, Z2, Z3 are inside the building. For एक outside है, एक inside है. Inside में क्या है? LPZ1. LPZ1 कहाँ लगाते हैं? Building के पहले. Building में power supply. बोलिए. For building में आपको input कहाँ आता है? Hello. सर बोलिए. क्लास बी और क्लास सी के बीच डिस्टेंस कुछ निर्धारित है सर? क्या जी, आपका आवाज बराबर नहीं आ रहा है, बोलिए और एक बार. क्लास बी और क्लास सी, हाँ, के बीच का डिस्टेंस निर्धारण है कुछ सर? कितना? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी. कितना कितना नजदीक है उतना अच्छा है. ओके, मैक्सिमम 3 मीटर से आपको 3 मीटर से 5 मीटर तक, ये तो अच्छा है. कितना सामने है उतना अच्छा है. It must be as near as possible. Okay, for LPZ1, it should be near to your building. LPZ2, it should be in your equipment room. LPZ3, whenever equipment se aapko load jata hai, there will be providing the LPZ3. So, kahin likha tha ki not less than 1 meter, 1 meter se jyada nahi hona. Isi generally hum bolte hain, aajkal kya design kar rahe hain, main bol raha na, kitna samne hai utna acha hai. मतलब 1 मीटर ज्यादा नहीं. डिजाइन में नहीं, डिजाइन में दिया है 3 मीटर का अंदर रहना है डिजाइन में. ओके, और इट बी मोर इफेक्टिव इफ इट इज बोथ आर नियर बाई. वो बी एंड सी एक्चुअली बोथ एक ही रहना है. इट शुड बी बोथ इन वन बॉक्स. उसका भी वजह है क्या? क्या मैं आपको बोलता हूँ, LPZ1 एंड LPZ2 दैट इज क्लास बी एंड सी शुड बी इन वन बॉक्स. क्यों बोलते? दो को मैच होना है. दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैं आई नॉट कंफ्यूज यू विथ LPZ1, LPZ2. आई विल बी टॉकिंग अबाउट क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी एंड क्लास डी. आप थोड़ा बाद में आप थोड़ा उसको रिलेट कर सकते हैं.
क्लास ए आउटसाइड द बिल्डिंग, क्लास बी एंट्री ऑफ द बिल्डिंग, क्लास सी न्यूअर इक्विपमेंट रूम, बी एंड सी शुड बी क्लोज एज क्लोज एज पॉसिबल, मैक्सिमम 3 मीटर से ज्यादा नहीं रहना है, एंड क्लास डी इट विल बी व्हेनेवर इट लोड को जाता है और योर रिकमेंड इज देयर, देयर वी हैव टू प्रोवाइड क्लास डी. बी एंड सी शुड बी इन वन बॉक्स एज फार एज पॉसिबल, शुड बी नियर. तो मतलब बी का सी का सर रिपीट अगेन, बी एंड सी शुड बी ऑफ वन कंपनी, इट शुड बी, इट शुड नॉट बी डिफरेंट, शुड बी एज क्लोज एज पॉसिबल, इट शुड बी एज क्लोज एज पॉसिबल. इतना सर रिपीट अगेन, ए बी सी लोकेशन, क्लास ए आउटसाइड द बिल्डिंग, क्लास बी एट द एंट्री पॉइंट ऑफ द बिल्डिंग, क्लास सी नियर द इक्विपमेंट रूम, क्लास डी इन द इक्विपमेंट गोइंग टू द लोड. दिस इज रिगार्डिंग क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी. अब यहां भी देखिए, हियर यू आर हैविंग आउटसाइड द बिल्डिंग, आप एल पी जेड जीरो है, एल पी जेड वन स्टार्टिंग ऑफ द बिल्डिंग में है. मैं आपको पॉइंटर से बतलाता हूं, ओके. पॉइंटर नहीं आ रहा है, स्क्रीन छोटा करने के बाद में आएगा सर. ओके ओके राइट राइट ओके राइट सही बात है. यस आई आल्सो फॉरगॉट इट. देयरफॉर एलपी क्लास बी एंड क्लास सी शुड बी एज क्लोज एज पॉसिबल, एंड क्लास डी शुड बी योर इक्विपमेंट, वेयर एवर द डाटा इज हियर देयर विल बी प्रोवाइडिंग द क्लास डी टाइप ऑफ प्रोटेक्शन. फिर आपका इसका अब्रिविएशन भी नीचे है, एक बार आप बाद में देख सकते हैं. मल्ली नाउ टाइप्स ऑफ लाइटनिंग, ओके, क्लाउड टू क्लाउड, क्लाउड टू ग्राउंड. फॉर क्लाउड टू ग्राउंड, क्लाउड टू क्लाउड वी आर नॉट बॉदर्ड, दिस इज cloud to cloud actually we are not interested, cloud to ground this only we are interested is called direct type of lightning. isme b portion hai na, b portion ko bolte hain direct type of lightning, it's called external. External is for class a and internal and surge is for class b c and d. par aap niche ka point thoda acha dhyan mein rakh lijiye, building ke bahar that is external is for class a outdoor. And internal is called surge. It is called it consists of class B, C, and D. Already, main bola hun. We cannot have a single component because there is no single device in which we can suppress your lightning. We are having your different components, and we can suppress to your value you require. Ek hi component aisa nahi hai, because aapko main uske baad mein pura batata hun baad mein. For lightning is to give external protection against lightning induced effect, but surge arrestors is to give protection. For isme I don't want to discuss much in this. Now you can see the difference between lightning and SPD. Lightning, the wording whatever you are using, you must be appropriate. Lightning arrestors ko it is appropriate. It is provided outside on top of the building and grounded. Ye bahar lagate hain lightning arrestor. SPD hamesha building ke andar lagate hain. Lightning arrestor, it protects from lightning. It is here in the SPD, it not only protects against lightning, thank you, it also protects against electrical faults and temporary overvoltage. TVO mane temporary overvoltage, that is surge se baat hai na, usko suppress karta hai. Lightning causes surge, lightning se also surge aata hai, but the SPD cannot, reverse cannot happen. SPD doesn't cause lightning. और सर्च के लिए लाइटिंग अकेला नहीं है, दूसरा भी आपको कंपोनेंट रहता है, वो भी एक बार वीडियो देखते हैं, तीन चार वीडियो देखते हैं, आपको उसमें पता चलता है कि सर्च का अफेक्ट कैसा कैसा होता है, वो भी हम देखते हैं.
is not supposed to connect at power frequency. आपका lighting आता है बाहर से, it is not, it will not connect at power frequency. Exact frequency में नहीं आएगा. Any frequency it comes at any point of time. But SPD का generally आपको power frequency में आता है. And lightning are consists of lightning rod, down conductor in earth. And in SPD, it comes of various components, spark gap, MOVR. उसका explain, उसका detail पूरा हम आगे देखते हैं, right? But here we can see the zoning concept. Zoning माने आपका class B, class C, class B, class C and class D लगाने के बाद आपको output क्या आएगा एक बार देखते हैं. Here we can see SPD at zone 1 है नीचे. नीचे है SPD at zone 2, SPD at zone, वो तीन component लगाए हैं. तीन component लगाने के बाद आपका output का आप you can see the, आप search ही देखिए क्या हो रहा है. पहले का search का peak थोड़ा ज़्यादा है, second का थोड़ा कम है, third का और भी थोड़ा कम है, fourth और भी थोड़ा कम है. Means we are not suppressing to zero level, we are bringing the spike, that is we are clamping your spike to some value such that your equipment will withstand. Again, I'll repeat. हमारा component लगाने से आपका spike है ना, spike आपको थोड़ा suppress करता है, suppress करके flat कर देता है, flat करके it will reduce to value in which your component can withstand and it will not damage your load. Okay, we cannot bring it to zero level, but we will try to minimize it, the clamp, so that your components can withstand. For ये actually signaling का है. This is one way of representing your zone 0, zone 1, zone 2, zone 3. Zone 0 माने outside का building है. Zone 1 आपको building शुरू हुआ है. Building के starting में हम zone 1 लगाते हैं. और zone 2 आपका equipment का room है. ये room बार panel room. आपका equipment room ही लगा सकते हैं आप. बोलते आपका you are having your telecom room. And zone 3 में you'll be having your correct component. Where, for example, you are specific regarding exchange, there we can provide zone 3. Okay, these are all the various stages in which you can provide different type of SPDs. Aur aap dusra bhi dekhiye bahar, bahar mein kya kya hai. Search can happen due to telecom line. Telecom line bhi aa sakta hai. Water pipeline se bhi aa sakta hai. Electrical power line se bhi aa sakta hai. Master railing se bhi aa sakta hai. Aur antenna se bhi upar se niche aa sakta hai. ओके, ऊपर से डायरेक्टली आपको डायरेक्टली भी अफेक्ट होने का चांसेस है. दिस आर ऑल द वेरियस सोर्सेस इन विच योर इक्विपमेंट विल गेट अफेक्टेड ड्यू टू सर्च. कॉजेस ऑफ सर्च, इट मे बी ड्यू टू लाइटनिंग स्ट्राइक. मैं ऑलरेडी बोला हूं लाइटनिंग कैन कॉज सर्च बट नॉट वाइस वर्सा, रिवर्स नहीं होगा. लाइटनिंग से सर्च होगा. स्विचिंग ऑन एंड ऑफ ऑफ इंडक्टिव लोड्स, आपको इंडक्टिव लोड का एक बार हमें वीडियो देखते हैं. ट्रिप्ड सर्किट ब्रेकर एंड फ्यूजेस सबस्टेशन में हमेशा होता है. सर्किट ब्रेकर आप ऑन ऑफ करने समय सबस्टेशन में आपको ह्यूज स्पार्क आता है, उससे आपको स्पाइक आता है. स्पाइक हो के आपका इक्विपमेंट को डैमेज होने का चांसेस है. शॉर्ट सर्किट हो सकता है, उसके दूसरा शॉर्ट सर्किट होने समय आपका वोल्टेज आके आपका इक्विपमेंट भी डैमेज कर सकता है. पावर ट्रांजिशन इन अदर लार्ज इक्विपमेंट ऑन द सेम पावर लाइन, आपका सेम फेज में अदर मैन या उनका इसमें कुछ अफेक्ट हुआ तो आपका इसमें भी अफेक्ट होने का चांसेस है. माल फंक्शन को बस बाय कवर कंपनी, इट्स नॉट दैट पावर कंपनी इज गिविंग यू योर प्योर इक्विपमेंट, ये इट इज कमिंग टू यू फ्रॉम अबाउट 300 to 500 किलोमीटर्स. फॉर इन द लाइन ऑल्सो यू मे गेट सम सर्च एंड इट मे अफेक्ट यूर इक्विपमेंट्स. इंडक्टिव स्पाइक्स, इंडक्टिव लोड से होता है. इग्निशन एंड इंटरप्शन ऑफ इलेक्ट्रिक आर्क्स, एक वीडियो देखते हैं. आप देखिए सर्च कैसा कैसा वे में आता है. वीडियो का जरूरी नहीं है चांसेस, जस्ट स्टे इन द कार एंड कॉल 911.
Good thing I actually paid attention during that safety meeting. Hi, this is Stephen Stonebanks. I've been in a car accident. I hit somewhere. In an accident. I'm fine. I hit a power pole. The car is a mess, but I'm okay. Yeah, I've called 911. They're on their way. Oh, no. Hey! Are you okay? Hey, stay back! No, don't come any closer. You could get shocked by the ground around these downed power lines. Stay back about 35 feet and make sure no one else comes near. Okay. I've called 911. They're on their way. Thank you. Honey? No, I'm fine. Not good. Oh my gosh. Okay. Plan B. Exit the vehicle. But now I gotta worry about touch potential. Touch potential is risk of electrocution based on one part of the body touching an energized object like a car while simultaneously touching the ground. Electricity flows from the vehicle through the body and into the ground, essentially making me into a human jumper cable, which would be bad. I gotta jump and land with both feet together. Whew! Okay. Now, step potential. Because the ground is energized, electrical current can travel through me if my feet aren't close together. Electrical current enters through one foot and out the other. The further apart my feet are, the greater my chances of getting shocked. So, I must move away using short, shuffling steps. Shuffle, shuffle, shuffle. There you go. You got this, Steven. No large steps, just keep on shuffling. Every day I'm shuffling. I'm sorry, I can't come to the phone right now. I'm busy trying to stay alive at the moment. Almost there. పవర్ పాయింట్ వచ్చిందా గోపాల్ రావు? ఎస్ సార్, క్లియర్ సార్, క్లియర్. ఓకే, నౌ వన్ మోర్ వీడియో. వీచ్ ఇస్ వీడియో ప్రొడక్ట్. ఓకే, ద ఫర్ హియర్. ఓకే, ఐ జస్ట్ టెల్ యూ. ఫర్ హియర్ ఫర్ వి హవ్ సీన్ ద స్టెప్ వోల్టేజ్, టచ్ వోల్టేజ్. ఇస్కే బారే మే మే ఆప్కో బతాతా హూన్. Whenever any lightning happens during 3 days back when power supply I told one point that the voltage between neutral and earth should be as low as possible, hai na? Neutral and earth ke beech aapka voltage kitna kam hai utna acha hai. It should be as far as possible less than 5 volts. 5 volt ke andar rehna chahiye. For normally earth will be at a lower potential as compared to neutral. Again I'll repeat, under ideal condition mane abhi, for example lightning nahi hai, lightning nahi hai mane kya hai, earth will be at a low potential as compared to neutral. But when lightning happens, earth will be at a higher potential as compared to neutral. Ye point aapko malum hona hai. Lightning aane samay aapka ground potential will be at higher level as compared to neutral. Okay, this point you should note. For here step voltage mein kya hai, agar aap kuch whenever you are touching during lightning, for example whenever you are touching your I'm talking about touch voltage. Agar aap for example agar aapka antenna hai, for example aapka tower hai, tower aap pakad liye to during lightning aane samay you may get shock. Step mane kya hai, as already told you, even in the ground whenever any lightning happens up to 1.5 to 2 kilometers depending on the intensity of lightning, up to 1.5 to 2 kilometers
the lightning, the surge will be spreading along the ground. The voltage will be spreading along the ground. Agar aap do paon thoda dur lagate hain, so there will be a voltage difference and you may get some voltage. Even you may get some 50 to 100 volts or even about 200 volts and you may die. Ab dekhiye, for human beings, you are having only two legs. Lekin hamesha dekhte hain, whenever you are having lightning, many of the animals will die. Why? Animals will die, more animals will die as compared to human being during lightning. Why? Because in animals, they are having four legs. Char paon hain. But between two legs and another two legs also, they may be a different potential and they are more prone to lightning as compared to human beings. Okay. For AB, ek thoda important point hai. And next is, for touch voltage maane kya? Kisi ko touch nahi karna hai. Step maane paon bhi do paon bhi aapko baju mein rakhna hai. Therefore, aapko voltage difference nahi rahega. Next is called side flash. Side flash ka example deta hoon main. Actually, iske लगाना सोचा हूँ भूल गया. फिर अगर आपको ट्री है, ट्री से आपको लाइटनिंग आपको जमीन में आ रहा है, अगर आप ट्री में बाजू में अगर आप खड़े हैं, देन ये साइड फ्लैश विल आकर एंड यू मे डाई. इट इज कॉल्ड साइड फ्लैश. फिर हमेशा लाइटनिंग रहने समय आप पाँव को दूर नहीं लगाना है, बाजू बाजू में लगाना है नंबर वन, किसी को टच नहीं करना है नंबर टू, और जाड़ का नीचे नहीं रहना है. अगर आप जाड़ का नीचे है, बिकॉज ट्री विल बी एट दी बिकॉज इट इज इट्स नॉट मोर प्रोन टू लाइटिंग. अगर आपका बिल्डिंग के ऊपर आपको बड़ा जाड़ है, बड़ा जाड़ के अंदर अगर आप नीचे लेते हैं, दैट विल बी अफेक्टेड विथ योर लाइटनिंग. एंड आपका ट्रंक रहता है, ट्रंक में नीचे जाने समय एंड यू विल बी नियर बाई एंड यू मे अफेक्टेड बाई दैट वोल्टेज. नेक्स्ट, फिजिकल डैमेज ड्यू टू लाइटनिंग कैन बी अफेक्टेड ड्यूरिंग स्पार्किंग. दैट इज फिजिकल डैमेज हो सकता है ड्यू टू यूर साइड फ्लैश एंड ड्यू टू लैम्प ड्यू टू यूर लाइटनिंग. That also you'll be getting your failure of all the internal systems will happen due to your lamp. So before going to lightning production, we'll just see one video so that you'll have one idea. Me, what is LEMP? Aapko isme hai na? All the abbreviations you are having in the last. Ab dekhiye LEMP mein kya hai? Hai na yani? Lightning. Electromagnetic pulse. पूरा आपको नीचे में आपको पूरा abbreviation है, last में भी आपको पूरा abbreviation दिया हूँ. Okay? Lightning, electromagnetic pulse. मैं और एक video बताता हूँ आपको, that also you can see. And how SPD will get saved. अगर आप SPD लगा, once keep SPD, what is the advantage? इसके बाद we'll go for class B, C and D type of production. వీడియో ఉందా ఉండి ముందు इसमें आपको ऑडियो का जरूरी नहीं है. आप एक बार थोड़ा देखिए, जस्ट कैन सी द वीडियो नाउ. With SPD and without SPD, हम अब तक लाइटनिंग के बारे में बात किए हैं क्लास ये. अभी क्लास बी सी एंड डी के बारे में हम एक बार देखते हैं. अगर आप लगाए तो नहीं लगाए तो फर्क क्या है, SPD लगाए तो नहीं लगाए तो फर्क क्या है, एक बार ये छोटा वीडियो से देखेंगे. जस्ट इट्स अ वन मिनट वीडियो, यू कैन सी इट वंस. एक बल्ब है,
एक मीटर है, ओवर वोल्टेज जनरेशन करने के लिए एक मीटर है और एक एसपीडी है बाजू में। वोल्टेज ज्यादा बढ़ा रहा है, हीट एंड रोल्स, बल्ब जला है, फिर भी चेक कर रहा है बाद में, 800 रोल्स देने के बाद भी एक बार चेक कर रहा है, एसपीडी है, अब एसपीडी निकाल दे रहा है अभी, रिमूव एसपीडी नाउ। एसपीडी निकालने के बाद और एक बार ओवर वोल्टेज दे रहा है, गिविंग ओवर वोल्टेज, 800 रोल्स, अभी टेस्ट कर रहा है, फेल हो गया। इज नथिंग आई कैन से, एग्जाम्पल ऑफ एसपीडी इज नथिंग बट ए गेट कीपर। अगर आप गेट कीपर लगाते हैं घर का चोरी नहीं होता है, अगर आप गेट कीपर नहीं है then all your equipment will get lost. Just like a gatekeeper, agar aap lagayenge to aapka production hoga, agar aap nahi lagayenge aapka equipment production nahi hoga. Ji excuse me sir boliye ye kaun si device hai sir? It is SPD, we can say only, yes, he has told only an SPD. It can be because now we can say it's a Class C. Yes, no, sir, yes. It'll be a Class C, okay? Right, here we can see, now till now you have seen Class A type of production, that is outside building ka bahar. Now we'll see search mane inside the building. Inside the building mein aapko teen type rehta hai, Class B, Class C and Class D. और इसका पैरामीटर्स के बारे में हम एक बार देखते हैं, आगे देखते हैं क्या क्या पैरामीटर्स यूज करते हैं, क्लास बी, क्लास सी एंड क्लास डी। क्लास बी मैं ऑलरेडी बोला हूं, बिल्डिंग के स्टार्टिंग में रहता है, एंट्री पॉइंट में रहता है। क्लास सी आपको इक्विपमेंट का रूम के सामने रहता है, इक्विपमेंट का रूम का एंट्री में रहता है। क्लास डी जनरली इट बी व्हेनेवर एनी, फॉर एग्जांपल योर वोल्टेज इज गोइंग आउटसाइड, फॉर एग्जांपल आपका टेलीफोन लाइन है and one wire is going to the load, for example aapka telephone exchange mein aapko telephone ko ja raha hai, there will be providing class D. Whenever any wire is going outside the building, we'll be providing class D type of production. Agar aapko cable ja raha hai, agar aapka telecom cable ya coaxial cable or any type of cable, class D type of production should be available. So class B, class C and class D, these are all internal type of production. External type of production is called class A. राइट, अभी हम देखते हैं नीचे, देखिए इसमें क्या है, एलपीजेड 0 से 1, एलपी लाइटिंग प्रोडक्शन जोन 0 से 1 के एंट्री में आपको क्लास बी लगाना है। क्लास सी कहां लगाते हैं, LPZ1 नीचे है, देखिए LPZ1 लाइटिंग प्रोडक्शन जोन 1 से 2 एंट्री पोर्शन में क्लास सी लगाना है, एंड LPZ2 और 3 के एंट्री में आपको क्लास डी लगाना है। और क्लास बी, क्लास सी एंड क्लास डी, क्लास बी में क्या लगाते हैं, क्लास सी में क्या लगाते हैं, क्लास डी में क्या लगाते हैं, आगे देखते हैं। फॉर हियर क्लास बी में ऑलरेडी वी आर यूजिंग स्पार्क गैप, क्लास सी में वी आर यूजिंग वैरिस्टर्स, इट इज कॉल्ड MOVR, मेटल ऑक्साइड वेरिएबल रेसिस्टर। क्लास डी में लगाते हैं डायोड, डायोड कैन बी ऑफ वेरियस टाइप्स, सर्जेस सप्रेशन डायोड्स, ट्रांजिएंट वोल्टेज सप्रेशन डायोड्स, GD ट्यूब्स लगाते हैं, एंड सर्जेस सप्रेशन TV ट्रांजिएंट वोल्टेज सप्रेशन डायोड्स एंड एवलांच डायोड्स। What are all the fast acting? For here I want to tell one major difference between class B, class C and class D. Class B mein kya use karna hai, spark gap, spark gap hi use karna hai, dusra hum use nahi kar sakte hain spark gap mein. Why? Reason is class B it should deal with high current, high current ke liye spark gap only we have to use. Next class C, varistor, variable resistor, varistor is nothing but variable resistor. As the voltage increases, resistance decreases and vice versa. Last mein diode ka problem kya hai, it cannot handle high current but it is very fast acting. Spark gap, for example, it will be in milliseconds, varistor will be in microseconds, diode will be in nanoseconds. Spark gap, it will operate, it can handle high currents, diodes can handle low currents. Spark gap, high currents and slow acting, time lagta hai usko suppress karne ke liye,
फिर आप देखिए एक ही कंपोनेंट तीन के लिए एक ही कंपोनेंट नहीं लगा सकते हैं बिकॉज एक एक का कैरेक्टरिस्टिक्स डिफरेंट डिफरेंट है. स्पार्क गैप कैन हैंडल हाई करंट बट इट इज स्लो, इट लैक्ड ओनली मिली सेकेंड्स. अगर आप मिली सेकेंड में ऐड करते हैं तो आपका कंपोनेंट पूरा आपको जल जाता है. देखो थोड़ा फास्ट एक्टिंग भी रहना है. नेक्स्ट वी आर हैविंग वेरिस्टर क्लास सी. क्लास सी में आपको वेरिस्टर लगाते हैं, फास्ट एक्टिंग भी है और करंट भी अच्छा हैंडल करता है. डायोड वेरी फास्ट एक्टिंग, इट एक्ट्स इन नैनो सेकेंड्स एंड इट कैन हैंडल वेरी लो करंट. हेंस वी नीड डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स टू सप्रेस द सर्च वोल्टेज. आपको क्लैंपिंग करने के लिए, पी को क्लैंपिंग करने के लिए आपको तीन डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स चाहिए. देन ओनली वी कैन ब्रिंग टू योर नॉर्मल लेवल. फॉर ऑलरेडी बोला हूँ, नीचे क्लास बी है, सेंटर में MOVR क्लास सी के लिए है, ऊपर क्लास डी के लिए सिलिकॉन डिवाइसेस ऑल डायोड्स एंड ऑल विल बी हैविंग. आपको यू विल बी हैविंग लाइक दिस लाइटनिंग अरेस्टर्स. आपका यू विल हैव द MOVR ब्लू कलर वाला. आपको MOVR है, मेटल ऑक्साइड वेरिएबल रेजिस्टर. एंड यू विल बी हैविंग, इसका भी मैं आपको एक डायग्राम बताता हूँ. रेजिस्टर है, उसका वजह क्या है वो भी मैं आपको बोलता हूँ. एंड आपको एक ग्लास में एक है, इसको GD ट्यूब्स, गैस डिस्चार्ज ट्यूब्स. और ये भी एक डायग्राम है. देखो देखिए, आपको बिल्डिंग है, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर. एंट्री में आपको पावर सप्लाई आ रहा है, देर विल बी हैविंग क्लास बी. एंड सेकंड फ्लोर में और थर्ड फ्लोर में एंट्री पॉइंट में आप क्लास सी लगाते हैं एंड इक्विपमेंट के सामने आप क्लास डी लगाते हैं. और दिस इज योर डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्शन, हाउ यू एट प्रोवाइड इन अ हाउस. एक्सक्यूज मी सर, बोलिए सर. जो लास्ट वीडियो आपने दिखाया उसमें कौन सा SPD यूज किया गया था? See, what I'm telling is load. Once you are having load, it can be class C or class D. It all depends upon the voltage. Okay. For here we can say that whenever you are having your load, direct load access karne samay, always you will be having class D. But depending on the voltage, it can be of class C also. What here in the video, what I want to tell you is, agar aap equipment ko bachana hai, to aapko component lagana hai. Agar aap chhod denge, अगर आप अरे वो लाइटिंग आने समय आपको जाने दो बोल के छोड़ दिए तो नो नीड ऑफ कीपिंग योर इट ऑल योर विश, दैट्स ऑल. कुछ नहीं लगाते तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, लाइटिंग आने समय आपको जल जाता है, दैट यू हैव टू बेयर. नेक्स्ट पार्क गैप अरेस्टर क्लास बी के मैं लास्ट में बोला हूँ. व्हाट इज द लाइटिंग करंट एंड लाइटिंग करंट, डायरेक्ट लाइटिंग करंट क्या है? 200 kA स्टार्टिंग में आपको बोला हूँ. 200 kA is a maximum lightning current as per theory. And I already told you that 50% of the lightning discharge will be taking place by class A. 200 में 50% क्या है? 100 kA. फिर आप देखिए, 100 kA amplitude between neutral to earth. Next, neutral to earth, ये point आप देखिए, 100 kA amplitude between neutral to earth, 50 kA amplitude between neutral phase to neutral. ओके, इसका भी एक फॉर्मूला है. 50 kA क्यों लगाना है, 100 kA क्यों लगाना है, इसका भी एक फॉर्मूला है. फॉर्मूला के मुताबिक लगाया है. हियर यू कैन सी 100 kA हैज बीन प्रोवाइडेड बिटवीन न्यूट्रल टू अर्थ एज कंपेयर टू फेज एंड न्यूट्रल. क्यों? न्यूट्रल एंड अर्थ में आपको रेटिंग ज़्यादा है, फेज और न्यूट्रल से आपको वैल्यू कम है. क्यों? एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, अर्थ विल बी एट हायर पोटेंशियल एज कंपेयर टू न्यूट्रल ड्यूरिंग लाइटनिंग. And hence, you need high current rating between neutral and earth. A point सबको समझना है. There will be a higher rating of current between neutral and earth as compared to phase and neutral. Okay. पर इसका भी एक फॉर्मूला है. Why we are providing 50 kilohms and why we are providing for 100 kilohms. इसका भी एक फॉर्मूला है. 2/3 of maximum you will be getting that value. Can handle very high transients 10^350 microseconds. आपको मैं आगे स्लाइड में बताता हूँ 10 क्या है, 350 क्या है. Slow to conduct and require high initiation voltage to form an arc. Slow to conduct. Here we are having, आपको spark gap लगाते हैं. It is slow to conduct because आपको spark gap है. आपका gap में आपको उतना sufficient voltage आना है. Then only the arc will take place and it will suppress the voltage and it will reduce the value. Shorts AC power supply we need to operates. Short कर देता है. Phase and neutral को आपको short कर देता है.
एसपीडीसी लगाने से फायदा क्या है, आपको वो कहाँ का एसपीडी लगाए हैं, देयर विल गेट शॉर्टेड एंड लोड विल गेट प्रोटेक्टेड. दिस पॉइंट यू शुड अंडरस्टैंड. शॉर्ट्स एसी पावर सप्लाई व्हेन इट ऑपरेट्स, इट लैक्स लाइक अ क्रोबार. It will make like a only it acts like a short circuit and it will protect your equipment. Must be provided in conjunction with MOVR when provided with class C. For hamesha main already bola hu, class B and C hamesha come in karke rehta hai. It is and it should be of same company. Class B and C should be of the same company because iska parameter uska parameter ko link rehna hai. Agar aapko link nahi hai to aapko leke bekar hai. You cannot go to shop, sir, mere ko ek class B production de do. Nahin. He will ask a lot of parameters. What parameter you require in class B? You are having about 5 to 10 parameters. You have to tell him. Aur iske mutabik class B ke liye, class B aapko purchase karne ke pehle, aapko class C ka value bhi dekhna hai. Class C ka production ka value kya hai? Then only we can buy class B production. Par aapko sabhi ka parameters lena hai before buying your LPD and SPD equipment. Okay. For spark gap ka bhi aapko you can see only the graph dekhiye input ka spark gap ka input mein kya hai output mein kya hai aap thoda uska spike dekhiye kaisa hai x and y aapka graph mein ye thoda peak bhi upar ja raha hai but here 50% of your spike has got suppressed by your spark gap thoda suppress kar deta hai okay all the spike will be suppressed to some nominal value. For here, whatever I have shown, 50 kiloamps, 100 kiloamps, 50, 10 bar 350, these are all will be in one box. IPS ke saamne rehta hai, signaling ka, agar aap IPS dekhte hain, to line neutral earth, isme aapko class B aur class C ka production rehta hai. Isme bhi main already bola hoon, neutral and earth ke पॉइंट में यूल बी हैविंग 100 किलो एम्स बी हैविंग हायर रेटिंग एज कम्पेयर टू लाइन एंड न्यूट्रल. लाइन एंड न्यूट्रल में देखिए आपको 50 किलो एम्स है लेकिन अर्थ एंड न्यूट्रल से आपको 100 किलो एम्स है. टाइम भी देखिए 10 बार 350 ये आपको अगले स्लाइड में है. एंड क्लासी में देखिए रेटिंग कितना है 10 किलो एम्स आपको रेटिंग थोड़ा अब कम हो गया इसमें. सर कैन आई आस्क अ क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस डायग्राम. बोलिए बोलिए बोलिए. Hello sir, can I ask a question regarding this diagram or I will have to write it? बोलिए बोलिए. ये सर इसमें जो लेफ्ट हैंड साइड में लाइन है न्यूट्रल है राइट हैंड साइड में क्लास सी दिखाया हुआ है तो सर इसमें वेयर टू कनेक्ट द लोड. सपोज आई एम कनेक्टिंग माई चार्जर ऑफ ओएफ सी बैटरी बैंक देन वेयर वी कनेक्ट दिस अक्रॉस द सी क्लास सी. हाँ जी क्लास सी के आउटपुट में द क्लास सी का आउटपुट इट विल गो टू द लोड. ओके चार्जर लाइन न्यूट्रल माने क्या इनपुट का फेस है इनपुट आपको वोल्टेज आता है इनपुट में क्लास सी का आउटपुट में इट विल गो टू लोड. ओके थैंक यू. नाउ हियर हियर सर सर फ्यूज ऑलरेडी प्रोवाइडेड 63 एम्पीयर्स. हाँ जी और फेस न्यूट्रल 50 किलो एम्पीयर्स. हाँ जी तो सर हाउ इट इज कंपनसेट बोथ. क्या जी सर फ्यूज 63 एम्पीयर दिया गया है जी और क्लास बी सर 50 किलो एम्पीयर दिया गया है माने उसका अगर लोड आएगा तो वो बेयर कर लेगा तो सर 63 एम्पीयर तो इजीली पास कर जाएगा ना जैसे कोई भी सोर्स आएगा. हां जी अगर 100 एम्पीयर आएगा तभी भी उसको पार कर देगा तो उसको लगाना फायदा क्या हुआ 63 एम्पीयर भाई फ्यूज को. वेरी गुड क्वेश्चन बहुत बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये. 63 एम्प का फ्यूज क्यों लगाया है. नॉर्मल कंडीशन में अगर आपको लाइटनिंग नहीं आया है लाइटिंग नहीं आया तो आपको फ्यूज नहीं रखने से क्या होगा. इक्विपमेंट का करंट अगर आपका लोड का करंट ज्यादा हो गया कुछ प्रोडक्शन करना या नहीं. अगर आपको लाइटिंग नहीं है लाइटिंग नहीं है आपको इक्विपमेंट प्रोडक्शन करना है तो फ्यूज लगाना या नहीं. डिफरेंस बिटवीन फ्यूज एंड एसपीडी फ्यूज इज वेरी सर दिस फ्यूज इज एक्चुअली प्रोटेक्ट द ओवर वोल्टेज. फ्यूज इज ओनली फॉर अवर नॉर्मल लाइटिंग नहीं रहने समय आपको फ्यूज हेल्पफुल रहेगा. ओके सर. ओके नॉर्मल टाइम में अगर आपको लाइटिंग नहीं है तो फ्यूज का या सवाल उड़ता है. अगर आप लाइटिंग आने समय आपका एसपीडी का आपका इज ओनली विल हेल्प
फ्यूज विल नॉट हेल्प, ओनली योर एसपीडी विल हेल्प. एक्सक्यूज मी सर, अच्छा एसपीडी कहां कहां लगा सकते हैं सर? माने टांका, माने मैं अभी बोला हूं ना, लाइन के न्यूट्रल के अक्रॉस लगाना है एंड न्यूट्रल के नहीं नहीं मतलब उस कहने का मतलब है सर कौन कौन सी डिवाइसेस में सर? ऑल एवरी डिवाइस. अगर आपको सेफगार्ड करना है तो आपको आपको सेफगार्ड करना है तो आपको लगाना ही है. अगर आपको कॉस्टली इक्विपमेंट ज्यादा है तो आपको क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी एंड क्लास डी लगाना ही है. अगर आपका ओनली आपको स्टेशन बिल्डिंग ओनली वे स्टेशन है, यू कैन बी यू कैन प्रोवाइड ओनली क्लास सी एंड क्लास डी, दैट इज सफिशियंट. ओके, अगर आपको कॉस्टली इक्विपमेंट, फॉर एग्जाम्पल आपका मेन एक्सचेंज है तो आपको क्लास ए भी लगाए तो आपको अच्छा है. इट इज प्रोडक्ट फ्रॉम जनरली इलेक्ट्रिकल शुड प्रोवाइड बट दे विल नॉट बी प्रोवाइडिंग. नहीं नहीं आजकल तो सारे वो एफसी हट में भी सर ये क्लास ए प्रोटेक्शन लगा देते हैं. यस आई गॉट इट सर. जो 63 एंपियर फ्यूज लगा रहा है. यस सर. सर ये सर ओके, जो सर 63 एंपियर फ्यूज लगा रहे हैं तो व्हाई इट इज 63 एंपियर नॉट मोर देन दैट और उससे बिलो भी क्यों नहीं? फ्यूज रेटिंग शुड बी ऑफ व्हाट? सर 63 एंपियर क्यों चूज किया? व्हाट विल बी द रेटिंग ऑफ फ्यूज? बोलिए गोपाल राव, टेल मी सर. वन सेकंड. इन द सीएलएस पैनल फ्रॉम द 80 मेंस पावर सप्लाई टू द रेलवेज, द मैक्सिमम परमिसिबल लोड इज अलाउड ओनली 63 एम्प्स. नॉर्मली फ्यूज विल बी डिफाइंड डबल ऑफ द मैक्सिमम ओवरलोड करंट, ओवरलोड करंट ऑफ द डिवाइस. सो दैट मीन्स इन एनी केस बाय यूजिंग दिस सिस्टम्स दे शुड नॉट करेक्ट एनी लोड व्हिच इज ड्रॉइंग मोर देन 20 एम्प्स. More than 20 amps. Okay, sir. 20 amps means maximum you can go, hardly you can go up to 30 amps. 20 is the normal. Maximum it is limited to 30 amps. That is why 63 amps have been extended for a single phase from 80 power supply. Okay, sir. For CLS panels, not for telecom applications. Telecom again will reduce this one to 16 amps. ये तो signal का है actually. आपको तो रेटिंग ज्यादा है लेकिन आपको टेलीकॉम देखते थोड़ा कम हो जाएगा. ओके, फॉर नॉर्मली द फ्यूज रेटिंग. अरे सर एक्सक्यूज मी, बोलिए बोलिए सर. ये जो आपने बताया था एट द टाइम ऑफ लाइटनिंग आर्थ शुड बी ऑफ हायर पोटेंशियल दैन न्यूट्रल, इसको थोड़ा सा काइंडली एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए. As I already told you, you see now lightning will come at some point of or some place it will come. From trees it will come, नहीं तो some high rise building it will come, है ना? आपका which is the highest point in your area, from there it all depends on where the lighting is falling first of all. For example, आपका open field में अगर आपको lighting आ रहा है, lighting आए तो क्या होता है, झाड़ भी नहीं है कुछ नहीं. अगर आप झाड़ भी है तो झाड़ से आपको lighting नीचे आएगा. From there where it will go to the ground. From ground up to what distance it will go up to 1.5 to 2 kilometers. That I want to tell you. Okay. लाइटिंग आने समय थ्रू यूअर ट्री और थ्रू यूअर स्ट्रक्चर इट विल टच यूर ग्राउंड एंड इट विल स्प्रेडिंग अप टू फ्रॉम 1.5 टू 2 किलोमीटर्स एंड द वोल्टेज विल बी गोइंग ऑन डिक्रीजिंग एंड आफ्टर 1.5 किलोमीटर्स द वोल्टेज विल गेट सप्रेस टू मिनिमम वैल्यू. ओके सर, दोबारा से बता दीजिए जो 100 किलोमीटर न्यूट्रल टू आर्थ जो लग रहा है हायर पोटेंशियल, दोबारा बता दीजिए सर. As I already told you, total theory ke mutabik 200 kiloamps is a maximum lightning current. 50% lightning current will be suppressed by your class A. 200 mein 50% kitna hai? 100 kiloamps. For aapko equipment aane samay, aapko IPS ka or can be your telecom or your any equipment, as per theory we are having 100 kiloamps. For aapko maximum potential kahan se kahan tak rahega? Neutral earth mein you will be getting the maximum aapko maximum damage aapko neutral earth mein aapko hota hai. For there we have provided 100 kiloamps, and if you provide for class B, here we are having some formula for why we kept 50 and 100. Iska ek formula hai, not recollecting. I'll just one second sir, I will take this. No, two-third basically yes sir, here basically you tell the earth is having high potential, lot of potential will be absorbed by earth. That is why earth and basically at the transformer at generation points, earth and neutral will be the common. That is why these two will be kept at higher level, whereas the line is independent of earth.
That is why between line and neutral we have the just 50 kiloamps, whereas for neutral, which is very close to earth, there we are having higher potential, the 100 kiloamps. Got it, sir. Neutral is very close to earth. In some locations, the transformers, that's neutral and earth, both will be connected to a ground. नहीं, इसका मैं आपको एक फॉर्मूला है, मैं आपको जस्ट आपको मैं आपका ग्रुप में मैं आपको थोड़ा पोस्ट करता हूं, ओके? व्हाई वी आर हैविंग दिस स्पेसिफिकली, व्हाई आई टेक दैट 15, आई एम नॉट जस्ट रिकलेक्टिंग, आई फॉरगॉट टू नोट दैट, ओके? आई विल जस्ट एसएमएस यू. नेक्स्ट, नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट फुल लेफ्ट हैंड साइड में इनपुट आता है और राइट हैंड साइड में इट्स बी गोइंग टू द लोड, ओके? एंड हियर आई वांट टू टेल यू स्टेट. And now we'll be going for 10 bar 350 microsecond. Okay, 10 bar 350. बोलिए. सर वो बोले को उसमें नहीं चल पा रहा है. क्या जी? हेलो. ओके. 10 bar 350. मैंने वाला बोला था कि मैं कर दूंगा के. अच्छा दोबारा मैं अपडेट लेके बताता हूँ आपको. हेलो. Now we are having, as I already told you, 10 direct lightning currents और 10 bar 350 microsecond का आपका स्पाइक है. इसका ड्यूरेशन है 10 bar 350 microsecond. इनडायरेक्ट लाइटिंग इफेक्ट का आपका आपका टाइमिंग है 8 बार 20, ओके? डायरेक्ट मीन्स लाइटनिंग करंट आने से उसका आपका टाइम ड्यूरेशन क्या रहेगा, 10 बार 350 माइक्रो सेकेंड्स. माने क्या, ये आप एक बार आप ये ग्राफ देखिए, एक्स एक्सिस में आपको टाइम है, वाई एक्सिस में आपको करंट है, फॉर हियर वी कैन सी आपको 1 इन 2 बोल के है, ओके? 1 इन 2 का ऊपर देखिए पीक क्या क्या है उस पर देखिए आप. For here, what I'm telling is, आपका पीक को सप्रेस करता है 50 किलोएम्प से लेकर 100 किलोएम्प तक आपको क्या आपको पीक है, that is, उसका रेंज क्या है 10 माइक्रोसेकेंड से लेकर 350 माइक्रोसेकेंड का पीक. पीक कहां से, 50 किलोएम्प के ऊपर, 50% के ऊपर क्या क्या स्पाइक है उसको सप्रेस करता है आपका कॉम्पोनेंट, एसपीडी कॉम्पोनेंट. अगेन आई विल रिपीट, 10 माइक्रोसेकेंड से लेकर 350 माइक्रोसेकेंड तक आपका आपका दैट पीक व्हाट यू आर हैविंग, दैट पीक विल बी सप्रेस्ड बाय योर एसपीडी. 50 किलोएम्प्स के ऊपर, 1 के ऊपर आपका क्या क्या स्पाइक है, वोल्टेज स्पाइक है उसको, मींस व्हाट इज द करंट यू आर हैविंग अबव 1 विल बी सप्रेस्ड एंड इट बी ब्रॉट टू द फ्लैट लेवल एंड इट बी सेंट टू द एडजेसेंट कंपोनेंट, दैट इज योर, इट बी सेंट टू क्लास सी. होप इट्स क्लियर. आपको एक बार I'll just show to you. For here we can see this portion. Okay. For this portion, whatever you are having gets suppressed by your SPD. And the surge will be like this. This ek bar SPD, for example, you take this as a class B. ये तो क्लास बी का है, वो क्लास सी जाने समय क्या होगा, क्लास बी जाने समय दिस पाथ विल गो टू योर क्लास सी, ये पाथ दिस ग्राफ विल गो टू क्लास सी, ऑल दिस विल बी सप्रेस्ड, ऑल द पीक विल बी सप्रेस्ड इन योर क्लास बी टाइप ऑफ प्रोडक्शन, दैट इज दिस इज 10. देखिए यहाँ 10 है, यहाँ 350 है, 10 बार 350 माइक्रो सेकेंड, 10 बार 50 350 माइक्रो सेकेंड में 50% के ऊपर, 50% 100 का 50% कितना है, 50 किलोएम्प्स, 50 किलोएम्प्स के ऊपर क्या क्या आपको पोर्शन है ये आपको सप्रेस करता है. दिस इज रिगार्डिंग यूर टेन बार, इसका डिटेल्स देखिए, इट डिस्क्राइब टू पैरामीटर्स. 10 denotes the amount of time in microsecond achieved to 90% of it rise to peak amplitude. 10, आपका 10 microsecond में आपको कितना है? 90% of it rise to peak amplitude तक आप तो आपको रहता है. 350 क्या है? In microsecond it takes for the trailing edge to diminish to 50% of that peak. Again मैं आपको वापस को जाता हूँ. देखिए 350 microsecond में 50% का आपको current है. 10 microsecond में maximum peak आ रहा है. Okay? The 350 refers to the duration in microsecond it takes for the trailing edge to diminish down to 50% of the peak. For 10 bar 350 माने direct lightning currents,
एंड 8/20 इज यूजफुल ओनली फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट इनडायरेक्ट लाइटिंग इफेक्ट्स. इनडायरेक्ट लाइटिंग इफेक्ट्स माने क्या है? सर्च. पर आपको ब्लू कलर है, रेड कलर है ग्राफ. फॉर रेड कलर का पीक देखिए, दैट इज फॉर 8/20 माइक्रोसेकंड्स. इसका भी आपको टाइम भी देखिए, 8/20 माइक्रोसेकंड्स. डायरेक्ट लाइटनिंग का टाइमिंग क्या है? 10/350. और इनडायरेक्ट लाइटनिंग करंट, इट हैज बिकम 8/20 माइक्रोसेकंड्स. ओके, नेक्स्ट क्लासी. क्लासी में भी देखिए व्हाट ऑल दी करंट 8/20 माइक्रोसेकंड. करंट रेटिंग है 10 kA. रेस्पॉन्स टाइम 25 nanoseconds. आपको क्या रहता है आपको क्लासी में? MOVR, मेटल ऑक्साइड वेरिएबल रेजिस्टर. मेटल MOVR के साथ आपको तो डायोड भी रहता है. सर 8/20 माइक्रोसेकंड मींस 8 microsecond to 20 microsecond. 8 microsecond से लेकर 20 microsecond तक आपको क्या क्या पीक आ रहा है 50% के ऊपर वो सप्रेस करता है. ओके ओके, समझ आया? 8 माइक्रोसेकंड से लेकर 20 माइक्रोसेकंड तक 50% करंट का ऊपर, 50% ऑफ द करंट ऊपर क्या क्या पीक है उसको सप्रेस करता है. दैट इज कॉल्ड 8/20 माइक्रोसेकंड. वोल्टेज प्रोटेक्शन लेवल लेस देन 1.6 kV एंड MOVR, मेटल ऑक्साइड वेरिएबल रेजिस्टर. MOVR माने क्या है? As the resistance, as the voltage increases, resistance will decrease and further voltage will not go to your equipment. Potential free contact for remote monitoring. Yes, this is very important point I want to discuss with all of you. Time 3:40 ho gaya, just about yes, so give to 5 minutes break, sir. No, no, just 2 minutes. I will just close it. Okay. Here I want to tell you some 3 points, very important points. Class, how you will know the working of class B, C and D? Okay, nowadays we are having some parameters we can measure. Previously aapko nahi malum hai kaam karta ya nahi, wo bolta hai sir 15,000 20,000 30,000 laga dete hain, lekin wo acha wala laga ya nahi kaise malum hai. Aur teen tarika hai. Number one is we are having potential free contact. Aajkal ka naya all your recent SPD is operated with potential free contacts. Potential free contact mane आपको दो तार रहता है. फॉर इनपुट यू कैन गिव वन एनी वोल्टेज ऑफ योर इनकमिंग एंड आउटपुट यू कैन टेक इट एंड यू कैन ऑपरेट रिमोटली ऑल्सो. फॉर नंबर वन पोटेंशियल फ्री कॉन्टैक्ट. नंबर टू एलईडी इंडिकेशन. एलईडी इंडिकेशन में पता चलता है आजकल वन कंपनी एज मैन्युफैक्चर्ड विथ एलईडी ग्रीन, येलो एंड रेड. ग्रीन माने क्या है? इट्स वर्किंग फाइन. येलो इश आता, ग्रीन एंड येलो इश कंबाइन आता है. It will go on and it will go to red. When it fails, it'll be going on to red. Here, how do you know whether, I think this point is very important. I'll discuss with you after the break. Okay, this point is very important. I will give only 5 minutes break because we are having a lot of things to cover. Gopal Rao? No, yes, sir. We'll give only maximum 5 to 10 minutes break. That's all. Okay. Okay, sir. What's the time now? It is 3:40, sir, right now. We'll meet again at 3:50, sir. Yeah, 3:50 we'll meet, please. Okay, some important points I want to discuss. Please be at 3:50, maximum 6 minutes. Now it is 3:44 now. You can have 6 minutes break and then you come.
अंकला जी क्या हाल चाल है? राहुल जी चाय पीने चले गए क्या? One of the manufacturer of SPDs, now they are provided for green, yellow and red. माने क्या है? Green से आपको थोड़ा color थोड़ा change होते ही रहता है. It will come to yellow. From yellow, it will be going on. It will be changing to red. Number next is one more company now means one more company has come with a counter now. For generally आपको class A में आपको counter रहता है. But even for other equipments also now they are coming up with a counter. So counter से आपको पता चलता है. Here I want to tell you regarding counter. For as per theory, what they say is one SPD can handle about 18 search. It can handle 18 surges. अभी आप बोलते हैं साहब मैं खरीद के तीन महीने भी नहीं हुआ और मेरा इक्विपमेंट प्रोडक्ट नहीं हुआ और लाइटनिंग का मेरा इक्विपमेंट जल गया. क्यों? How it can happen? साहब मैं खरीद के एक महीने भी नहीं हुआ लेकिन SPD लगाने के बावजूद मेरा इक्विपमेंट जल गया. क्यों? रीजन इज इन दैट वन मंथ और थ्री मंथ्स 18 सर्जेस कुड ऑलरेडी कुड हैव अकर्ड. फॉर थ्योरी सेज दैट वन एसपीडी कैन हैंडल 18 सर्च इट इज हैविंग द कैपेसिटी एज पर थ्योरी. फॉर 18 सर्च होने के बाद विल गेट इट्स लाइफ इज लॉस्ट. And you may have to change the SPD. Now nobody can tell you that saab ye surge aapko ek saal kam karta hai, 2 saal kam karta hai, 3 saal kam karta hai, nahi bol sakte aap. Unless until you give some indication or unless you are having some counting, then only we can say whether your surge is working or not. Or you can have potential free contact, you can have a LED indication, or you can have a counter by which you can count the number of surges it has undergone and if it is working or. इट्स कॉल्ड MOVR का सिंबल है, मेटल ऑक्साइड वेरिएबल रेजिस्टर. इसका भी आप थोड़ा ये देखिए, यू कैन सी दी ग्राफ. आपका स्पार्क देखिए, आपका स्पाइक
ऊपर का आप उसको उसको क्लैंपिंग कर दिया फॉर इट लैक्स लाइक ओपन सर्किट एमओबीआर विल लैक लाइक ओपन सर्किट अंडर नॉर्मल कंडीशन एंड ड्यूरिंग लाइटिंग इट इट लैक्स लाइक ए शॉर्ट सर्किट कंट्रेडिंग पैरेलल टर्न्स ऑन व्हेन बी एक्सीड्स अ सर्टेन वैल्यू एमओबीआर इज बेस्ट इन योर एसपीडी इसका मीडियम कैरेक्टरिस्टिक्स है करंट भी हैंडल हाई करता है और फास्ट भी है इट इज नॉट एज स्लो एज यूर स्पार्क गैप and it is not fast as diode but still it is having all the characteristics an spd can handle movr it is one of the best spds it can act for all type of spd mane agar aapko simple ek hi component lagana hai to you can have movr metal oxide variable resistor response type more than gd tube therefore iska thoda gd tube always will be used for your class d mein lagate hain gd tube gas discharge tube but gd tube is somewhat slow acting hai it is time thoda zyada leta hai gas because once the voltage comes gas aata hai gas aake usko suppress karta hai and thoda time lagta hai thoda voltage aapko suppress karne ke liye thoda time lagta hai this is the main disadvantage of a gd tube but it can handle high frequency aur aapka isme kya dekhiye GD tubes. Okay, GD tubes. देखिए, for GD tubes always it mostly it be used for our telecom applications. It is suitable for high frequency and telecom application always GD tube लगाते हैं. Especially आपका computer में भी देखिए तो you be having a GD tubes. It is also an voltage production and it suppresses the surge containing air or gas mixture. When voltage surges, it ionizes gas. Gas आपको produce करता है. And it will suppress your voltage. Slow response. थोड़ा time थोड़ा slow है. Class D में ये थोड़ा slow act करता है, but it takes long time to trigger. But it can handle high frequency. Hence, GD tube is mostly used for high frequency application for especially for telecom. So these are all the another type of class D. PPTC सुना हुआ है signal में लगाते हैं. PPTC, polymer. पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट हमेशा ट्रैक सर्किट्स में लगाते हैं पीपीटीसी फ्यूज के पैरेलल में लगाते हैं पीपीटीसी पीपीटीसी का एक अच्छा फंक्शन है बहुत बढ़िया है पीपीटीसी आने के बाद सिग्नलिंग का थोड़ा फेलियर बहुत कम हो गया जनरली आपको लाइटिंग आने से में आपका ट्रैक सर्किट फेल हो जाता है बट दिस पीपीटीसी इज प्रोवाइडेड पैरेलल टू द फ्यूज फॉर क्या करता है जनरली फ्यूज जल जाता है लाइटिंग आने समय बट पीपीटीसी क्या होता है For about 10 to 15 seconds, it will get opened, and एक बार cool होने के बाद again the circuit will be through. This is the main advantage of your PPTC. आजकल most of the signaling track applications they are providing with PPTC, positive polymer temperature coefficient. This is our class D type. Diodes are very fast, but it can handle low current. This is one of the disadvantage of class D. क्लास डी पूरा नैनो सेकंड्स में ऐड करता है लेकिन इसका करंट हैंडलिंग कैपेसिटी बहुत कम है डाटा कम्युनिकेशन के लिए विल बी यूजिंग सिलिकॉन अवलांच डायोड ऑल टाइप्स ऑफ डायोड्स इन ऑल विल बी यूजिंग एसएडी टीवीएसएस सर्ज सप्रेशन डायोड्स जीडी ट्यूब्स ऑल विल बी यूजिंग फॉर योर टेलीकॉम एप्लीकेशंस और इसका सिंबल है इसका भी पीक एक बार देख लीजिए डायोड्स का इनपुट एंड आउटपुट देख लीजिए पीक को सप्रेस कर देता है and here also current division concept bol ke ek hai lightning mein current mane kya hai here also I want to tell you some important point agar aapka neutral aur three phase hai therefore aapko aapko kya hai four path mein aapko current aapko distribute hoga okay four path mein neutral hai three phase hai total kitna tar hai char tar hai four the current will be reduced to divided by four आपका सर्च करंट क्या है इट बी डिवाइडेड बाय 4 फॉर एग्जांपल आपका 50 एम्स है 50 विल बी डिवाइडेड बाय 4 विल बिकम 12.5 एंड हियर देखिए आप 12.5 अभी आप फिर एवरेज एसपीडी को दे रहे हैं एंड हियर आल्सो फॉर एग्जांपल यू आर रनिंग 3 फेज 12.5 विल बी डिवाइडेड बाय 4 विल बिकम 3.125 फॉर आपका सर्च कहां से कहां आता है इट कैन बी थ्रू योर मेटालिक वाटर पाइप इट कैन बी थ्रू योर मेटालिक गैस पाइप it can be through your telecom telecom cable or it will be from your electric power line
वन इंपॉर्टेंट पॉइंट आई वांट टू टेल यू, इलेक्ट्रिक पॉइंट में हमेशा स्विच ऑफ करे तो बस नहीं होगा, स्विच ऑफ करे तो इट इज नॉट सफिशियंट, यू मस्ट रिमूव द प्लग. व्हाई? अगर आप प्लग लगाते हैं अर्थ ऑलरेडी आपका सॉकेट में है, अर्थ है तो आपको आई ऑलरेडी टोल्ड यू अर्थ विल बी एट हायर पोटेंशियल एज कंपेयर टू न्यूट्रल. ओके, फॉर अर्थ एंड न्यूट्रल आपको सर्किट में ऑलरेडी जाता है, फेस अकेला नहीं है, बिकॉज स्विच ऑफ किया, आप स्विच ऑफ करें तो क्या होगा, फेस नहीं रहता है, एंड अर्थ एंड न्यूट्रल विल बी इन द सर्किट, फॉर बोथ विल गो टू यूर इक्विपमेंट एंड यूर टीवी, एवरीथिंग विल गेट डैमेज्ड ड्यू टू यूर लाइटनिंग. हेंस ड्यूरिंग लाइटनिंग प्लग टू बी रिमूव्ड फ्रॉम द सॉकेट, थ्री पिन सॉकेट. ओके, फॉर यहां भी देखिए, मैक्सिमम लाइन वोल्टेज ए प्रोटेक्टेड डिवाइस है. फिर यहाँ भी आपको वो रेड वाला ग्राफ देखिए, सर्ज इनपुट में आप देते हैं, सर्ज लगाने के बाद क्या होगा, सर्ज प्रोडक्शन लगाने के बाद आपको 50% आपको थोड़ा क्लैंप हो जाएगा एंड इट विल गो टू फर्दर लोड. हियर वन मोर पॉइंट आई वांट टू टेल यू, अब नीचे देखिए, मैक्सिमम लाइन वोल्टेज इज लेस देन रेटेड वोल्टेज. ये पॉइंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा दोज़ आर इंटरेस्टेड यू कैन सी, मैक्सिमम लाइन वोल्टेज इज लेस देन रेटेड वोल्टेज. फॉर एग्जाम्पल सर्ज प्रोडक्शन का आपको एक वैल्यू रहता है मैक्सिमम वोल्टेज. ओके, ये मैक्सिमम वोल्टेज, फॉर एग्जाम्पल मैं आपका एक एग्जाम्पल देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल आपका, फॉर एग्जाम्पल यू टेक मैक्सिमम लाइन वोल्टेज 600. ओके, ये 600 मैक्सिमम लाइन वोल्टेज है एंड इट इज गोइंग टू प्रोटेक्टेड डिवाइस, ये 600 वोल्ट्स जा रहा है. फॉर एग्जाम्पल प्रोटेक्टेड डिवाइस माने क्या है, आपका लोड, आपका लोड का कंपोनेंट अगर आपका 600 से रेटेड वोल्टेज, रेटेड वोल्टेज मैक्सिमम लाइन वोल्टेज इज लेस देन रेटेड वोल्टेज बोल के बोल रहा है. ऑलरेडी टोल्ड यू मैक्सिमम लाइन वोल्टेज एग्जांपल दिया हूं 600 वोल्ट्स, रेटेड वोल्टेज कितना रहना है, 600 वोल्ट से ज्यादा रहना है, मींस ऑल द कंपोनेंट्स व्हाटएवर इट इज हैंडलिंग इट शुड बी ग्रेटर देन 600 वोल्ट्स. अगर आप कम हैं तो आपको लोड बर्न होने का चांसेस है. दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, लाइन वोल्टेज शुड बी लेस देन रेटेड वोल्टेज. अगर आपको रेटेड वोल्टेज 700 वोल्ट्स है, मैक्सिमम लाइन वोल्टेज शुड बी 650. इफ रेटेड वोल्टेज इज 750, मैक्सिमम लाइन वोल्टेज शुड बी 700. ओके, अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस लाइन वोल्टेज शुड नॉट बी ग्रेटर देन रेटेड वोल्टेज. ये भी एक, दीज आर ऑल द पैरामीटर्स. Here is very important. These are all the parameters. I can see, you can see the graph of your SPD. Green portion indicates the active portion of SPD. SPD ka operator, ye active path hai, green color ka graph box hai. So you are having UO, UC, UP, UP. UO, nominal voltage. UC ka niche aapko rehta hai, nominal voltage. UC ka niche, UO, nominal voltage. Next, UC. UC माने क्या है, मैक्सिमम कंटिन्यूस ऑपरेटिंग वोल्टेज. नेक्स्ट UP, वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल, यहां तक आपका इक्विपमेंट को प्रोडक्ट करता है. UP वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल, वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल तक आपका इक्विपमेंट को आपको सेव करता है. अगर आप UP से वोल्टेज ज्यादा हुआ, कंटिन्यूस वोल्टेज ज्यादा हुआ, तो इक्विपमेंट बर्न होने का चांसेस है. एंड लास्ट में आपको देखिए, आपको IMAX बोल के है नीचे, एक्स एक्सिस में आपको IMAX है. IN इज अ रेटेड करंट, IMAX इज अ मैक्सिमम करंट. मैक्सिमम करंट इट कैन हैंडल प्रोवाइडेड इट्स एन इंपल्स. अगर आप मैक्सिमम हैंडल इट कैन हैंडल प्रोवाइडेड इट इज एन इंपल्स. अगर आपको स्पाइक है तो उसको हैंडल कर सकते हैं फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड, IMAX कैन हैंडल. बट इफ इट इज अ कंटिन्यूस करंट, इक्विपमेंट विल गेट यूर बर्नड. दिस इज यूर द पैरामीटर्स डेफिनेशन, UC, UP, IN, दीज आर ऑल द, these are all very important actually. Maximum continuous operating voltage, UC माने क्या है, UP माने क्या है, UO माने क्या है, आपको एक ये भी दिया हूँ. देखो, these are all the SPD का आपको values है. Nominal voltage देखिए 230 volts है. UO, there is a nominal voltage. Maximum operating voltage is greater than 255 volts. UC, O, C, इसके बाद P. Next, lightning impulse current. Lightning impulse current 100 किलो एम्स, दैट इज फॉर क्लास बी के लिए है. 100 किलो एम्स माने इट इज फॉर क्लास बी, 10^350 माइक्रोसेकंड इट्स फॉर डायरेक्ट लाइटनिंग करंट. ये क्लास बी का है SPD. रिस्पॉन्स टाइम देखिए 200 नैनो सेकंड्स.
वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल 1.3 किलोवाट यूपी है. सो दिस इज योर यूपी, माने क्या है इसमें वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल फॉर अप टू 1.3 किलोवोल्ट्स ऑल योर कंपोनेंट्स इट कैन हैंडल. बट बियॉन्ड 1.3 किलोवोल्ट्स अगर आपको सप्लाई वोल्टेज आ गया तो योर इक्विपमेंट विल गेट स्टैंड. अप टू 1.3 इट कैन हैंडल, बियॉन्ड 1.3 इट कैनॉट हैंडल. फॉर वोल्टेज प्रोडक्शन लेवल बिटवीन न्यूट्रल टू अर्थ इट हैज गिवन 1.5 वोल्ट्स, थोड़ा ज्यादा है. फॉर दिस आर ऑल द पैरामीटर्स इन विच माउंटेड ऑन डिन रेल. डिन रेल में आपको बैक साइड में रहता है डिन रेल इन विच यू विल बी रोडिंग यूर कनेक्टर्स एंड ऑल, इट्स कॉल्ड डिन रेल. आर एच माने रिलेटिव ह्यूमिडिटी. रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितना रहना है 70 डिग्री सेंटीग्रेड में 95%. दिस आर ऑल द पैरामीटर्स ही हैज गिवन फॉर सर्ज प्रोडक्शन डिवाइसेस. अब मैं ऑलरेडी आपको एक डायग्राम बताया हूँ, उसमें आपको एक दो पैरेलल में है, एक सीरीज में है. जीडी ट्यूब लगाया था, रेसिस्टर लगाया था और एमओवीआर लगाया था. और एमओवीआर डाइवर्ट करता है, रेसिक माने क्या है योर रेसिस्टर. आपको थोड़ा वोल्टेज कम करके इट गो टू क्लैंप. दिस आर ऑल योर एसपीडी का एक ब्लॉक डायग्राम सोच लीजिए आप. उसका अगर आप एसपीडी बॉक्स खोलते हैं तो ये पार्ट रहता है, दो पैरेलल एक सीरीज में रहता है. वन विल गेट डाइवर्टेड, वन विल रेसिक्ट एंड वन विल क्लैंप. अगर आपको क्लासी इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ एमओवीआर एंड जीडी ट्यूब्स और योर ट्रांजिएंट सप्रेशन डायोड्स. अगर आप ओपन करते हैं तो यू विल बी गेटिंग ऑल दीज थ्री पैरामीटर्स. टू विल बी इन पैरेलल, वन विल बी इन सीरीज. व्हाट आर द प्रिकॉशंस यू हैव टू टेक ड्यूरिंग लाइटनिंग? साइड फ्लैश में आकर और झाड़ के नीचे नहीं रहना है. डू नॉट स्टैंड अंडर द ट्रीज. डू नॉट टच एनी मेटेलिक ऑब्जेक्ट. टच टैप्स एंड ऑल यू डोंट टच. एनी मेटेलिक ऑब्जेक्ट डोंट टच. डू नॉट कीप मोर गैप बिटवीन योर स्टेप्स. पाँव बहुत बाजू बाजू लगाना है. डिस्कनेक्ट इलेक्ट्रिकल गैजेट्स फ्रॉम योर सोर्स ऑफ पावर सप्लाई. पावर सप्लाई को बाहर निकालना है. एंड अप टू 2 किलोमीटर वोल्टेज विल बी इंड्यूस्ड. सो यू हैव बी वेरी केयरफुल. जनरल पॉइंट्स ये आपको सभी को मालूम है, एक बार देखिए. नो टेक्नोलॉजी कैन एलिमिनेट लाइटिंग एंड ट्रांजिएंट्स. एंड दिस ऑल्सो इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. जनरल पॉइंट्स शुड बी फॉलोड फॉर एसपीडीज. एसपीडी एंड प्रोटेक्टेड इक्विपमेंट शुड बी अपार्ट मिनिमम बाई थ्री फीट. और अगर आप क्लासी लगाते हैं, क्लास बी एंड क्लास सी एक ही जगह में लगाते हैं, क्लास सी से आपका इक्विपमेंट कितना दूर रहना है? मिनिमम 3 फीट रहना है. 3 फीट के बाद ही आपका इक्विपमेंट को लगाना है. डोंट कीप नियर. वाई? अगर आप बाजू लगाते हैं, अगर आपका एसपीडी बर्न हो गया तो इक्विपमेंट बर्न होने का चांसेस है. फॉर मिनिमम 3 फीट शुड बी मेंटेन्ड. ग्राउंड वायर शुड हैव लो रेजिस्टेंस, या सबको मालूम है. कॉमन ग्राउंड शुड बी एम्प्लॉयड. डेजी चेन नॉट रिकमेंड. डेजी चेन माने क्या है? अगर आपको सैग नहीं रहना है, वॉट आर दी टैपिंग यू आर टेकिंग, इट शुड बी स्ट्रेट. इट शुड नॉट बी अ सैग. सैग नहीं रहना है. इट शुड बी स्ट्रेट वायर. प्रोटेक्टेड एंड अनप्रोटेक्टेड वायरिंग शुड ऑक्यूपाई सेपरेट कंडक्ट फीड. प्रोटेक्टेड माने क्या है? अनप्रोटेक्टेड माने क्या है? प्रोटेक्टेड माने क्या है? इज ऑल यूर डाटा. ओके, प्रोटेक्टेड माने फॉर यू मस्ट डिफरेंशिएट बिटवीन द प्रोटेक्टेड एंड अनप्रोटेक्टेड वायरिंग. एंड यू शुड बी पुट इन अ सेपरेट. एंड एसपीडी शुड नॉट बी इंस्टॉल्ड नियर योर फायर अलार्म. फॉर दिस ऑल सम प्रिकॉशंस टू बी यू हैव टू इंश्योर बिफोर इंस्टॉलिंग एन एसपीडी. नेक्स्ट, एक एक बार हम गलती करते हैं कनेक्शन देने समय. क्या क्या गलती करते हैं आगे देखते हैं. और यहाँ देखिए, डिजास्टर्स ग्राउंडिंग सिस्टम. कभी ऐसा हम कनेक्शन नहीं देना है. क्या गलत क्या किया है? डायरेक्टली अर्थ ही हैज गिवन टू लोड. ओके, ईवी पोटेंशियल बस बार, ईबीबी. ईवी पोटेंशियल बस बार से देखिए ग्राउंड क्या किया है. डायरेक्टली हैज गिवन टू लोड. ग्राउंड हमेशा एसपीडी के एसपीडी से देना है. ओके, whatever the earth connection is given to the load, it should be through your SPD, not directly through your EBB. So this is wrong connection. Okay? और एक भी एक बताता हूँ. ये देखिए, आपको ऐसा रखना है, ऐसा कनेक्शन देना है. For it should be from your SPD, it should go to load. Here the difference is, here we can say, SPD से आपको load को जा रहा है. It is not, actually it is not taking tapping from SPD. The wire is going from SPD to load. That you should ensure. प्रियाम भी देखिए, wrong installation क्या किया है एक बार देखिए आप. सर्ज आया है, but यहाँ directly नीचे आपको directly earth connection दे दिया है.
सर जाया, इक्विपमेंट डैमेज हो गया, क्यों? डायरेक्टली आप अर्थ कनेक्शन नीचे दे दिए, आप आईपीएस के नीचे डायरेक्टली गिवन अर्थ कनेक्शन, एक्चुअली इट शुड बी थ्रू योर एलपीडी मॉड्यूल, विदाउट एलपीडी मॉड्यूल डायरेक्टली यू आर गिवन अर्थ कनेक्शन टू योर इक्विपमेंट, दैट यू शुड नॉट डू। ओके, और एक भी डायग्राम है, ये भी एक बार देखिए, करेक्ट इंस्टॉलेशन कैसा करना है, वो दिस इज योर करेक्ट इंस्टॉलेशन। अभी हम सर्च क्रिएट करते हैं, सर्च क्रिएट किया, एलपीडी से जा रहा है एंड इट विल प्रोटेक्ट योर इक्विपमेंट, दिस इज योर करेक्ट इंस्टॉलेशन ऑफ योर एसपीडीज। प्रोडक्शन हो गया, हमेशा एलपीडी मॉड्यूल से आपको इक्विपमेंट को जाना है, डायरेक्टली अर्थ कनेक्शन से आपको नहीं करना है। एलपीडी मीन सर लाइटिंग प्रोडक्शन डिवाइस। अच्छा, नहीं एक एक बार आप इसमें एक्चुअली आपको सर्ज प्रोडक्शन डिवाइस बोलना है, एक एक आदमी बोलता है एलपीडी और एक आदमी एसपीडी। ओके, वंस यू नो दी डिफरेंस दे मस्ट नॉट बी एनी प्रॉब्लम। ओके, वो दिस आर ऑल योर क्लास बी सी एंड डी, डिफरेंट टाइप्स, एक क्लास बी का दिया है, क्लास सी का दिया है, क्लास डी का भी दिया है, एंड विदाउट एसपीडी देखिए कितना आपको स्पार्क है, स्पाइक कितना है, देखिए सर्ज कितना है विदाउट एसपीडी, अगर आप एसपीडी लगाने के बाद आप देखिए कितना कम हो गया, और दिस आर ऑल फॉर डिफरेंट डाटा प्रोडक्शन, आपका टेलीफोन एक्सचेंज, अगर आपका केबल कनेक्शन है, अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन है, ऑल यू आर हैविंग योर एसपीडीज नाउडेज, बिकॉज वी कैनॉट सी दैट आपका बाहर का कनेक्शन से आपका इक्विपमेंट, आपका कंप्यूटर नहीं गेट डैमेज्ड, हेंस प्रोडक्शन डिवाइस हैज बीन प्रोवाइडेड। आजकल एक्सटेंशन बॉक्स अगर आप खरीदते हैं उसमें भी अगर आपको एलपीडी ही है तो अच्छा है, दो इट इज समवट कॉस्टली बट बेटर यू मस्ट हैव वन बेसिक कंपोनेंट ऑफ एसपीडी। और देखिए आपका केबल कनेक्शन में फॉर लाइन प्रोडक्शन ऑल्सो वी कैन हैव, एंड इवन फॉर सर्वलिंस ऑल्सो वी हैव टू प्रोवाइड एसपीडीज। वंस इट गोज आउटसाइड द बिल्डिंग 100% यू मस्ट प्रोवाइड ए क्लास डी टाइप ऑफ प्रोडक्शन। ओके, अगर आप केबल बाहर जाता है क्योंकि बोल तो मेनी ऑफ दी लाइटिंग विल कम फ्रॉम आउटसाइड, हेंस अगर आपको केबल बाहर गया, बाहर से आपको लाइटिंग आके आपका इक्विपमेंट को अफेक्ट करता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एसपीडी लगाते हैं, जाने के बाहर जाने के पहले एक एसपीडी लगाते हैं। इक्वी पोटेंशियल बॉन्डिंग, इक्वी पोटेंशियल माने क्या है, सभी जगह में एक ही पोटेंशियल रहता है, इट्स कॉल्ड इक्वी पोटेंशियल बॉन्डिंग। इन ऑल वेयर एवर यू गो, इन ऑल फॉर एग्जाम्पल इन अ रूम, वंस यू प्रोवाइडेड दैट स्ट्रिप सराउंड द एंटायर वॉल्स, पोटेंशियल विल बी सेम एट ऑल पॉइंट ऑफ, दिस विल गो फॉर अर्थिंग। अर्थिंग भी इज अ वेरी बिग टॉपिक एक्चुअली, यू मस्ट नॉट टेक इट वेरी लाइटली। As I already told you, अगर आप lightning ABCD लगाए हैं but without earth if you provide, it's of not of much use. And earthing is very very important. Why earthing is required? For safety, earthing is essential and mandatory. Provides a alternate path for leakage, current to flow. A proper earthing system should have least electrical resistance, good corrosion bhi bahut achha rehna hai, majboot rehna hai, and ability to dissipating high faulty current. High faulty current भी उसको, it should dissipate any high fault currents. हमेशा एक basic doubt रहता है, earth is a good conductor or a bad conductor. Actually, earth is relatively a poor conductor of electricity compared to conductors like copper wire. But if the area of path for current is large enough, because हमारा area बड़ा है, earth का area बड़ा है, resistance can be quite low because number of parallel paths are there, and earth can be a good conductor. It is earth abundance and availability that makes it an indispensable component for properly functional electrical system. Earthing specification hai RDSO bar specification bar 187 bar 2008, still we are following the same specification for earthing. It provides low impedance path to fault current, reduces shock hazards, provides protection from lightning, controls noise, less system down noise. इक्विपमेंट फेल्यूर बहुत कम हो जाता है अगर आप अर्थिंग बराबर लगाए तो। लोकेशन फॉर अर्थ, कहाँ कहाँ लगाना है अर्थ, लो लाइंग एरियाज क्लोज टू बिल्डिंग और इक्विपमेंट कितना सामने लगाते हैं
जितना क्लोज लगाते हैं उतना अच्छा है, लेकिन एटलीस्ट मिनिमम 1 मीटर शुड बी मेंटेन्ड. ओके, मिनिमम 1 मीटर शुड बी मेंटेन्ड फ्रॉम यूर बिल्डिंग. अर्थ का पॉइंट इट शुड बी मिनिमम 1 मीटर क्लोज टू वाटर बॉडीज बट नॉट नेचुरली वेल ड्रेन्ड. कितना पानी है उतना अच्छा है, क्लोज टू वाटर बॉडीज ये तो अच्छा है. मॉइस्ट ये तो बहुत अच्छा है, पानी के साथ अगर आपको सॉइल है तो बहुत अच्छा है. ड्राई सैंड, लाइमस्टोन, ग्रेनाइट एंड स्टोनी ग्राउंड शुड बी अवॉइडेड. थोड़ा अवॉइड करें तो अच्छा है. ड्राई सैंड में अर्थिंग पूरा नहीं लगाना है. शुड नॉट बी इंस्टॉल्ड ऑन हाई बैंक और मेडअप सॉइल. मेडअप सॉइल माने हम ही एक बार पूरा मट्टी को एक जगह में डालते हैं उसमें नहीं लगाना है, नेचुरल अर्थ में लगाना है. ये एक पॉइंट है. डिस्टेंस बिटवीन टू सक्सेसिव अर्थ, अगर दो अर्थ का बीच में कितना रहना है, मिनिमम 3 मीटर्स एंड मैक्सिमम अप टू ट्वाइस द लेंथ ऑफ अर्थ इलेक्ट्रोड. जनरली विल से दैट अगर आपका एक एक अर्थ रॉड 3 मीटर का है, मिनिमम यू मेंटेन ट्वाइस द लेंथ ऑफ रॉड, दैट इज 6 मीटर्स के 3 मीटर से 6 मीटर तक आपका आपका अर्थ रहना है. सेकेंड वन, दो अर्थ अगर आप लगाएंगे बाजू बाजू में 6 मीटर का डिस्टेंस लगाना है, 3 से 6 मीटर तक. लो रेजिस्टेंस आना है तो क्या करना है, अगर आपको कम रेजिस्टेंस अर्थिंग में आए तो क्या करना है. नंबर ऑफ अर्थ्स आर काउंटेड इन पैरेलल. अगर आप आपको फार्मूला मालूम है, अगर आप नंबर ऑफ पैरेलल्स आपको डालेंगे तो नेट वैल्यू कम हो जाएगा. नहीं तो आपको कैन गो फॉर मेंटेनेंस फ्री अर्थ और कैन स्क्रीनिंग फिल्स द वेसिनिटी ऑफ इलेक्ट्रोड. इलेक्ट्रोड में अगर आपको थोड़ा गैप ज़्यादा रहता है, अगर आप वो निकाल के और एक दोबारा बार अगर आप इलेक्ट्रोड के सामने अगर आप फिलिंग बराबर किए तो आपका लो रेजिस्टेंस आने का चांसेस है. साइज, शेप, डेप्थ एंड स्पेसिंग इज ऑल्सो प्लेज अ वाइटेड पार्ट इन गेटिंग योर लो रेजिस्टेंस फॉर योर अर्थ. सॉइल ट्रीटमेंट टू रिड्यूस रेजिस्टेंस. सॉइल ट्रीटमेंट भी आप कर सकते हैं. सॉइल ट्रीटमेंट में क्या करना है, सिंपलस्ट वे इज एडिंग चारकोल सॉल्ट एंड वाटरिंग. वंस यू एड इट विल बी गेटिंग येलो वैल्यू ऑफ अर्थ रेजिस्टेंस. इसका एक एक्सपेरिमेंट भी एक किया हुआ है फॉर 100 मीटर सॉइल रेजिस्टिविटी. सॉइल रेजिस्टिविटी माने क्या, इसका भी एक फार्मूला है, आपको आगे स्लाइड में है. सॉइल रेजिस्टिविटी कैसा आपको मेजर करना है. ट्रीटमेंट रिड्यूस टू 10 ohm meters. आपका सॉइल रेजिस्टिविटी कितना कम है उतना अच्छा है. ओके, मॉइस्ट का सॉइल रेजिस्टिविटी बहुत कम है, सैंड का और आपका इसका थोड़ा ज़्यादा है. इफ यू गो फॉर ड्राई एरिया इन ऑल दी रेजिस्टिविटी विल मोर. 3 साल के अंदर अगेन इट बिकम्स 100 ohm meter. और हमेशा आपको अगर आपका नॉर्मल अर्थिंग है तो 3 साल को एक बार आप रीट्रीटमेंट करना है, पानी डाल के और एक बार चारकोल डाले तो थोड़ा वैल्यू कम करने का चांसेस है. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अर्थ इलेक्ट्रोड, लो रेजिस्टेंस, हाई करोजन. सर मेंटेनेंस फ्री अर्थिंग कैसे इंप्रूवमेंट करेंगे, कुछ नहीं भैया, कोई तरीका सर नहीं, कुछ नहीं. आगे देखते हैं क्या करना है. उसमें ओनली स्टार्टिंग में ही वी हैव टू इंश्योर, अगर आपको कम करना है तो नंबर ऑफ पैरेलल्स थोड़ा आप थोड़ा डाल दीजिए कम. उसमें एक बार आपका ये रॉड्स है उस वो व्हाट आर द कंपाउंड इज देयर विल गेट मिक्स्ड एंड इट विल बिकम सॉलिड. ओके, उसमें कुछ करने का नहीं है, बट यू कैन ऐड वाटर एंड स्टिल वी आर हैविंग अ चांसेस ऑफ रिड्यूसिंग द वैल्यू. उसमें सभी बोलते हैं कि वाटर ऐड करने का जरूरी नहीं है, बट एक्चुअली आप वाटर ऐड कर सकते हैं. सो दैट वंस यू आर हैविंग मॉइस्ट देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट द वैल्यू विल रिड्यूस. फॉर बोलिए राइट सर, राइट. देखो इट बी ऑफ 17 mm dia आपका नेक्स्ट डायग्राम में है. आपका 17 mm dia रहना है, 3 meter log, whatever the earth electrode now we are providing for your maintenance free earth. Soil resistivity आपको कैसा कैलकुलेट करना है. इसमें 4 तार रहता है, 4 terminals will be there in a meter and 2 will be for current and 2 will be for voltage like that. Once you आप देखिए सेंटर में आपको मेगर लगाया है, 4 तार में सेंटर 2 वेर में आपको मेगर लगाया है and outside also they have, he has given totally all will be equally, it will be spaced 4 terminals. ये only पहले is very important. मेजर करने अर्थ लगाने के पहले यू मस्ट मेजर द सॉइल रेजिस्टिविटी. वैल्यू देखना है 10 जगह में आपको वैल्यू देखना है, देन ओनली वी हैव टू प्रोवाइड द अर्थ. हम डायरेक्टली देखते हैं कुछ कन्वीनियंट प्लेस में, हम उनको लगाने के लिए बोलते हैं नहीं. सॉइल रेजिस्टिविटी देखने के बाद देन ओनली वी हैव टू प्रोवाइड दी वी हैव टू टेल हिम टू इंस्टॉल द अर्थ. ओके, फॉर हियर विल बी डायरेक्टली विल बी गेटिंग द वैल्यू वंस यू कनेक्ट टू द मीटर.
फोर टर्मिनल इज यूज्ड, हाउ सॉइल रेसिस्टिविटी कैसा मेजर करते हैं फॉर फोर टर्मिनल इंस्ट्रूमेंट इज प्रोवाइडेड एंड ड्रिवन द नेम ऑफ द इंस्ट्रूमेंट सर क्या जी नहीं यू आर हैविंग लॉट ऑफ सॉइल रेसिस्टिविटी मीटर आजकल है भाई मार्केट में you can see the Google already has seen we are having number of meters okay for here also you have shown four terminal and three terminal measurement but already you are having four mein kya hai c1 and p1 always it will be short okay agar aap three terminal lagate hain to c1 and p1 will be combined for here we are having the formula plus as you apply it then you'll be getting the reading As I already told you, soil resistivity कितना कम है उतना अच्छा है, okay? कितना कम है उतना अच्छा है. Therefore, it should not be more. More किसको लेता है? Dry sand. अगर आपको dry अगर आप place में जाते हैं rocky area and all, the resistivity will be more. Type of earthing. What is ring earth and perimeter earth? Ring earth perimeter earth is not same. Both are different. Ring earth माने क्या है? एक बार हम diagram देखते हैं. In this method of earthing, a ring is made away from the building and the equipments are connected. अगर आपको जगह नहीं है perimeter तक अगर आपको perimeter बनाने का अगर आपको बराबर नहीं है then we can go for ring earth. But always I'm telling you, perimeter earth is best. Number one, अगर आप लगाएंगे अगर आपको equipment अगर आपको सर्जी से अगर आपको fill नहीं होना है तो perimeter earth is very, अगर आप लगाएंगे it will be very effective. I always recommend to go for perimeter earth than ring earth. इसका डायग्राम क्या है आगे देखते हैं. दिस फॉर रिंग अर्थिंग. अगर आपका बिल्डिंग है दिस इज अर्थ पिट. आपका दूर में अगर आपको चार पिट है चार को कंबाइन करके देन वी कैन कंटिन्यू बस बार कॉल्ड रिंग अर्थिंग. अगर आपको बिल्डिंग का सराउंडिंग में अगर आपको जगह नहीं है देन वी कैन गो फॉर रिंग अर्थिंग. पेरीमीटर अर्थिंग अगर आपका ऐसा इक्विपमेंट है सिग्नलिंग का है आईपीएस रिले रूम एंड स्टेशन मास्टर रूम अगर आपका प्रोविजन है तो आप ऐसा कर सकते हैं. फॉर सराउंडिंग दी एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू अर्थ विल बी एट हायर पोटेंशियल एज कंपेयर टू ड्यूरिंग लाइटनिंग. फॉर क्या होता है आपका अर्थ से अगर आपको इक्विपमेंट को आके आपको अर्थमेंट फील हो जाता है. फॉर नाउ वट एवर दी अर्थ वी आर गेटिंग फ्रॉम आउटसाइड वी कैन गेट सप्रेस बाई प्रोवाइडिंग यूर पेरीमीटर अर्थिंग. ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. पेरीमीटर अर्थ लगाएंगे कहाँ कहाँ आपको हमेशा आपको फ्रीक्वेंटली लाइटनिंग के मुताबिक आपको इक्विपमेंट आपको फेल हो रहा है देर यू गो फॉर पेरीमीटर अर्थिंग. ओके ईपी मीन्स अर्थपीट. अर्थपीट पूरा कमिंग करके इन वन पॉइंट कैन कनेक्ट यूर इक्विपमेंट. और ये भी सर हाँ बोलिए पेरीमीटर सर एक बार और सुन लीजिए. क्या जी पेरीमीटर अगेन मतलब रिपीट करिए सर. उसका मीटर पेरीमीटर मतलब कब लगाते हैं कब ये पेरीमीटर का अर्थिंग करते हैं सर. वही मैं बोल रहा हूँ ना अगर आपका जगह है अगर आपको फॉर एग्जांपल आपका मेन एक्सचेंज है. ओके पेरीमीटर अर्थिंग आप लगाओ अगर मैं बोल रहा हूँ ना वेर एवर यू वांट सम कॉस्टली कंपोनेंट्स आर देयर एंड यू वांट टू प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइटनिंग इफेक्ट देन यू गो फॉर पेरीमीटर अर्थिंग. वेर एवर कॉस्टली इक्विपमेंट इज देयर वेर एवर लाइटनिंग प्रोन इज मोर देयर यू गो फॉर पेरीमीटर अर्थिंग. अगर आपको लोकेशन बॉक्स में अगर आपको फ्रीक्वेंटली कुछ फेल होते ही फ्रीक्वेंटली इट्स गेटिंग फेलिंग देन सराउंडिंग द लोकेशन बॉक्स यू कैन गो फॉर पेरीमीटर अर्थिंग. आजकल सिग्नलिंग में हमेशा लगा रहे हैं इवन इन द लोकेशन बॉक्स नो दे आर प्रोवाइडिंग एंड द नंबर ऑफ फेल्यूर्स आर ड्रास्टिकली रिड्यूस्ड. सिग्नलिंग में पेरीमीटर अर्थिंग आने के बाद बहुत फेल्यूर्स कम हो गया है स्पेशली फॉर इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग दे आर गोइंग फॉर पेरीमीटर अर्थिंग. सर ये कब लगाते हैं क्यों लगाते हैं सर पेरीमीटर अर्थ से आपका सेंटर में आपका इक्विपमेंट है. ओके सेंटर में आपका इक्विपमेंट है सराउंडिंग में आपको कहां से आपको लाइटनिंग आने का संभावना नहीं रहेगा. आई ऑलरेडी टोल्ड यू ग्राउंड विल बी एट हायर पोटेंशियल ड्यूरिंग लाइटनिंग. ग्राउंड से आपको बिल्डिंग को आके आपको इक्विपमेंट फेल होने का चांसेस रहता है. ऊपर से ही नहीं आता है ग्राउंड से भी आता है ना सर्च. ओके उसको हम सप्रेस करते हैं. अगर आप पेरीमीटर अर्थ लगाएंगे तो आपको बाहर से आपको सर्च नहीं आता है ग्राउंड से आता है ना जमीन से उसको हम अवॉइड कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल आपको एक किलोमीटर तक आपको एक लाइटिंग आया बिल्डिंग आने तक आपको पेरीमीटर अर्थिंग है फिर अंदर नहीं आता है. अगर आपको पेरीमीटर अर्थिंग नहीं है तो डायरेक्टली इट कम टू द बिल्डिंग एंड इट बी स्पॉइल्ड टू इक्विपमेंट. अगर आपको पेरीमीटर अर्थिंग है तो आपको बिल्डिंग के अंदर आने का संभावना चांस नहीं है. अच्छा पेरीमीटर अर्थ पर हम एफसी अर्थ से लगा सकते हैं सर. हां जी
फॉर टाइप्स ऑफ अर्थिंग प्लेट पाइप एंड मेटल फ्री ओएफसी से कितने स्ट्रेंथ होना चाहिए सर सर आजकल क्या होता है एक ही बिल्डिंग में सर पूरा रहता है जैसे पैनल वगैरह सिग्नलिंग का पेरिमीटर आर्थ रहता है उसके बगल में लास्ट में ओएफसी रूम रहता है अलग से अर्थिंग देते हैं उसी किलोमीटर आर्क से हम जोड़ सकते हैं मोर प्रोटेक्शन के लिए Now RDS also now they are going to issue a broad guidelines. The number of earths or more in case of signaling. आप एक स्टेशन मास्टर पैनल को लगाता है एक ब्लॉक को लगाता है एक आईपीएस को लगाता है एक रिले रूम को लगाता है Now they are already they have decided in the in a meeting that they will be providing only single earth. Okay. Number of earths वो आपको मुझे आज का ब्लॉक रिटर्न अभी नहीं है आजकल for they want to go for single earth for one. Presently now they are having a number of earths, but perimeter earthing to rehta hai. What I mean is individual earth will be having a lot of individual earth for different equipments. Wo aapko signaling abhi nikal deke, they will be having only one type of earthing. Okay. Isme only one they are telling that LPD ke liye only now they are telling that you must have a separate earth. That also now if you are having a very good earthing, then no need of having a separate earth even for your LPD also, you can combine. एलपीडी में आने समय अगर आपको कुछ कनेक्शन कोई ठीक नहीं है देन एलपीडी अर्थ विल बी अफेक्टिंग योर अदर इक्विपमेंट्स फिर वो थोड़ा प्रिकॉशन लेके अगर आप करेंगे तो सिंगल अर्थ विल बी सफिशिएंट फॉर ऑल ओनली सम प्रिकॉशंस टू बी टेकन प्लेट अर्थिंग पहले के जमाने में प्लेट अर्थिंग यूज कर रहे थे लेकिन प्लेट का चोरी बहुत ज्यादा हो रहा था आजकल प्लेट अर्थिंग नहीं बना रहे फॉर नाउ वी आर हैविंग अ नॉर्मल कन्वेंशनल अर्थिंग दैट्स कॉल्ड पाइप अर्थिंग And reason ka zaman mein now we are going for maintenance free earthing. Plate earthing, pehle ke zamane ke tha, aajkal nahi hai. Aaj bhi laga rahe hain, thoda place mein, ghar mein laga rahe hain. This is a conventional earthing, pipe earthing hai. For corrosion require maintenance. Agar aap zameen mein lagayenge, pipe ko dekhiye kitna patla ho gaya. So this is the main drawback. And one thing I want to tell you all the telecom staff, quality is very important. Zameen mein dalte hain, तो मजबूत क्वालिटी डालिए गो फॉर क्लास बी टाइप ऑफ पाइप क्लास बी ब्लू तार में रहता है गो फॉर क्लास बी टाइप ऑफ पाइप एंड यू देन यू पुट इट इनसाइड द ग्राउंड डोंट कुट पतला वाला एंड ऑल डोंट इंसर्ट इन द ग्राउंड एक बार डालेंगे ना प्लीज आपको 3 से 5 साल तक काम करेगा अगर आप ऐसा वाला पतला पाइप डालते हैं डुप्लीकेट पाइप डालते हैं तो आपको उतना इफेक्ट ही नहीं रहेगा क्वालिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ अर्थ क्वालिटी एंड जॉइंटिंग नटबोल्ट्स नहीं रहना है नटबोल्ट्स ये तो वो भी आपको कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है इसलिए आपको रेजिस्टेंस आपको ज़्यादा हो जाता है और आपको एक्सोथर्मिक वेल्डिंग करना है देखिए पाइप का भी कितना आपको पतला हो गया ये तो कॉपर बॉन्डेड रॉड है वो पहले कैसा था ऐसा ही है कॉपर बॉन्डेड रॉड इट्स गुड आपका पाइप बहुत कम हो जाता है लेकिन आपका मेटल फ्री अर्थ का रॉड बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है और दिस इज योर मेटल फ्री अर्थ And what all the cement and all now we have to put that also the compound that also we have to ensure proper compound that we have to put. Iska bhi ek underwriter's laboratory ka ek stamp rehta hai. Aap ek bar now you would be having some reference number. Wo cement ka reference number agar aap Google mein daale to aapko pata chalta hai whether it's original or not. Ye cement hai na cement ke upar aap agar aapko ek number rehta hai and number once you put in the Google will be knowing whether it is the original compound or not. Earth bit shall be interlinked with 25 into 2 mm copper tape to form a loop. ये तो आपका ring earth और perimeter earth के लिए है आपका ये रहता है interlinked with your copper tape so that you'll be getting a very good low value of resistance. और here you can see the tape में भी आपको ये compound डालना है for ये half meter का 1 meter नहीं half meter में लगाना है copper tape. अगर आप perimeter earth और ring earth लगाते हैं For the entire one, should be filled with your compound, maintenance-free compound, and so that you'll be getting a effective earthing. Sir, जहाँ पे quad cable का जो earth होता है, तो उसके सर ring जहाँ पे अधिक रहता है, वहाँ उसको ring earth में सर उसको डाल सकते हैं सर उसका armor में. अगर आप उसका उसका once you're having low resistance, अगर आप where you're having some noise, okay, still you are getting some noise. If you feel that that only is creating noise. We can do this type. There is no problem. Ring earth dal sakte hain. Many of them they will object. But as a telecom supervisor, you can take the initiative and you can provide your ring earth. There is no problem.
अर्थिंग इज वेरी स्पेशली फॉर केबल एंड ऑल मेनी ऑफ दी स्पेशली आप फील्ड से डालेंगे आरई से अगर आपको नॉइस आता है एंड इट बी कमिंग टू योर सिक्स क्वाड एंड इट बी गिविंग नॉइस और यू कैन वेयर वर योर केबल आर्मर इज देयर इफ यू वांट हैव अ गुड अर्थ देन यू कैन डू दैट इफ यू फील दैट द अर्थ वैल्यू इज नॉट सफिशियंट देन यू कैन आपका वैल्यूज भी दिया एक बार देखिए अगर आपका वैल्यू उसका बराबर नहीं है दे कैन गो फॉर रिंग अर्थ एंड यू कैन सर एक्सक्यूज सर बोलिए बोलिए सर वो जो अर्थ फीट से मेन इक्विपमेंट अर्थ बस बार तक जो लेंगे अर्थ फीट से जो मेन इक्विपमेंट बस बार तक जो ले जाएंगे उसमें सर हम लोग क्यों इस जो जो भी हमारा जो ये है जो पटलैंड सीमेंट बाद जो ग्राफाइट वगैरह डाल के क्यों ले जाएंगे तो सर अगर सिंपली ले जाते हैं तो ज्यादा बढ़िया होता सर नहीं ज्यादा बढ़िया नहीं इज अ मैटर ऑफ बिकॉज दैट आल्सो इज अ कंपाउंड इन व्हिच यू विल बी गेटिंग अ वेरी लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस ओके इसका सर उसका भी जो अर्थ सर अर्थ का तो रेजिस्टेंस उससे भी तो और कम है क्या जी जो कॉपर की रेजिस्टेंस है जो भी हमारा जो ये जो कंपोनेंट्स जो हम डाल रहे हैं उससे भी तो कॉपर का रेजिस्टेंस और भी कम है अगर हम डायरेक्ट वहां पर लाके अर्थ फीट में डाल देते वो तो और भी अच्छा होता सर नाउ हियर यू सी अगर आप मेंटेन फ्री अर्थ में आप कंपाउंड क्यों डाल रहे हैं अगर उसको ना डाल के डायरेक्टली जो कॉपर टेप है एमईबी से डैट बस बार जोड़ देते हैं तो ये तो और भी बढ़िया हमको आर्थिंग मिल जाता क्योंकि जो बीच Here I want to tell you after putting your compound, still it will be less ball room. इससे आपको थोड़ा कम होगा और value भी और effectiveness भी थोड़ा ज़्यादा रहेगा. अर्थ effectiveness ज़्यादा रहेगा. सर copper का जो value है, सर copper की जो resistance है वो तो बहुत माने कम है as compared to जो earth enhancement माने जो powder है. पाउडर से कॉपर रेजिस्टेंस बहुत कम है और डायरेक्टली हमारा वो एमईबी से जाके अगर नाउ अभी मेंटेनेंस फ्री लगाया है इट विल बी गोइंग फॉर अबाउट 10 फीट के अंदर अगेन वी आर पुटिंग अ कंपाउंड बट एज पर यू डायरेक्टली यू कैन इंसर्ट 4 रॉड्स डायरेक्टली एंड वी कैन फॉर्म अ रिंग अर्थ एंड वी कैन गिव इट व्हाई अ कंपाउंड इज रिक्वायर्ड नहीं सर बोलिए सर ये जो कंपोनेंट तो सर रिंग जो आर्थ फिट के लिए ठीक है बट अर्थ स्पीड से लेके जो एमईबी तक हम ले जा रहे हैं अर्थ स्पीड में लगा रहे हैं तो उसका भी कुछ वजह है ना क्यों उसमें कंपोनेंट डाल रहे हैं उसमें कुछ वजह है उसके लिए कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए सर कंडक्टिविटी ज्यादा है बस और कुछ नहीं ओके यू सी आई वांट टेल यू ओनली वन थिंग बिकॉज़ यू आर इन द फील्ड यू कैन प्रैक्टिकली यू कैन डू एंड सी ओके For here, the connection is very important. Before actually, I have done the practical actually, sir. So that's why I'm telling. Sir, I'm simply one MEB to earth pit. We have taken one as a earth pits, and another one is through earth announcement earth announcement powder. Okay. As per the comparison, we get the best result. Those who are just naked, copper. Okay. Gopal Rao. Good evening. No, sir, you can transfer a host to me, sir. No, Gopal Rao is not there. I think he is not there, sir. You can transfer me, sir. No. Okay, because Gopal Rao, he has done because once he is in ODT lab, he has done some exercise that I want to just contact him because he is telling their practical experience he has done one of the trainee. Okay. Just you see. थीरी जैसे हम भी थोड़ा थीरी ज़्यादा पढ़ते हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स उतना आपको ही ज़्यादा मालूम है हमारे से इफ़ यू फील इट्स गुड यू कैन जस्ट इन्फॉर्म अदर्स आल्सो बट व्हाट आई फील इज वंस देर इज अ स्पेसिफिक कॉम्पाउंड विच यू आर प्रोवाइडिंग फॉर मेंटेन फ्री अर्थ अगेन इफ यू आर गोइंग फॉर द टेप ऑल्सो इट बी मोर इफेक्टिव आपको उसमें वैल्यू फिर क्यों इंप्रूव नहीं हुआ मुझे तो पता नहीं चल रहा है इसके बारे में कुछ रीजन रहेगा उसके लिए राइट सर ओके राइट फॉर हियर आई वॉन्ट टू टेल यू रिगार्डिंग दी वायर वायर इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके कॉपर बार और कॉपर बार का स्टार्टिंग से अर्थ से लेकर फर्स्ट अगर आप ले जाते हैं उसमें यू मस्ट हैव दो तार रहना है दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट इंसुलेटेड मल्टी स्टैंड इट शुड बी ऑफ 35 स्क्वायर एमएम देखिए दो डार्क ब्लैक वायर है एंड फ्रॉम फर्स्ट अर्थ पिट
from first earth to your MEBB, okay, main earth bus bar potential, must have two numbers of 35 square mm wire. These are all compulsory. From there, it should be 25 square mm. Okay. For length of the rod, you can say it's about 10 feet. 10 feet is the length of the rod. You can say 3 meters. And 17 mm is the dia of the rod. Okay. And augered hole. Hole kitna dalte hain? Augering karke, generally, we'll be having 100 to 120 mm dia. Just you connect it. For this is the difference between your conventional earthing and maintenance-free earthing. Anybody wants to give the feedback regarding maintenance-free earthing? Any problem is there? Any problem you are facing? I want to tell you only one thing. You see, you go for, if you are having any problem, go for parallel earth. Go for perimeter earth. It will be more effective. Okay, this is my advice. And nowadays we are going for 3-terminal test method only. It's called a fall-off potential method. Actually, we are having number of methods. Dead earth method, aapka diagram bataya hai, and clamp on test method also nowadays frequently they are using. Uska effectiveness kya hai, aapko pata hai. But many of them they are telling that they are not satisfied. But still you can compare with your normal 3-terminal test. Normally we are using 3-terminal test, and you can find out the values. Ye aapka 3-terminal test, aapko it is nothing but a V by I is equal to R. 1 and 2 will be contained to an ammeter, and 1 and 3 will be measured by a voltmeter. Aapko diagram aage isme hai. So this is your connectivity. Rod 1 is your electrode. Aapka earth electrode hai. Iske baal mein aapko do terminal laga ke will be having a rod 2 and rod 3. A graph bahut important hai niche. Ab graph dekhiye. Isme kya diya hai? 62%. Agar aapka center ka rod hai na, 62% डिस्टेंस में लगाते हैं तो आपको करेक्ट वैल्यू देता है. 62% ऑफ योर डिस्टेंस फ्रॉम योर ओरिजिनल अर्थ. फॉर एग्जांपल आपका अर्थ इलेक्ट्रोड से आप 10 मीटर में लगाते हैं आपका रॉड 2. ओके, रिमोटेस्ट रॉड इफ यू कीप इट 10 मीटर्स, देन द सेंटर रॉड शुड बी प्रोवाइडेड एट 6.2 मीटर्स. अगर आप 6.2 मीटर्स लेते हैं एज पर थीरी, it will be getting your correct values. So, yahan bhi aap 2-3 reading le sakte hain, and you can see in the graph mein kitna diya hai, and whatever the graph he has given, it is for horizontal earth, not for, ab dekhiye 62 mein diya hai 20 ohms maane, this is for your horizontal earth ko vertical earth ko difference kya hai? Horizontal earth ko vertical earth ko double. Agar aap horizontal lagate hain अर्थ, वर्टिकल लगाने से में आपको मस्ट हैव हाफ द लेंथ. फॉर एग्जांपल आपको या 10 फीट लगाते हैं हॉरिजॉन्टल में, अब वर्टिकल में ओनली कैन कीप ओनली 5 फीट. फॉर एग्जांपल ये डायग्राम में क्या दिया है, 20 फीट हॉरिजॉन्टल एक्सिस, 20 फीट. अगर आप वर्टिकल इसमें लगाते हैं तो इट बिकम 10 फीट. ओके, हाफ ऑफ मेनी ऑफ दे आर हैविंग सम डाउट. साहब अर्थ हॉरिजॉन्टल में भी लगा सकते हैं क्या? हमेशा लगा सकते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम. But it should be ensured that minimum 50 centimeter, that is half meter depth should you must go. Half meter mein agar aap jayenge to horizontal earth also will be effective. Agar aapko rocky area hai, where your rocky area is more, you can go for horizontal earthing also. Okay, for by taking 62% of the distance, you'll be getting the correct value. And these are all the wires. MEB से आपको first term first EB से कितना लेना है, तो duplicate लेना है. All the details are there. MEB, SEB का from आप देखिए, this diagram is very important. Yeah, from here to MEB 35 square mm wire. From MEB to next, अगर आप room को ले जाते हैं तो 25 square mm. देखिए राइट साइड में है आपको, सॉरी फर्स्ट 35 स्क्वायर एमएम, देन यू आर हैविंग एमईबी टू एसईबी, नेक्स्ट रूम में ले जाते हैं, सॉरी इट इज 16 स्क्वायर एमएम, एंड वहां से अगर आपको इक्विपमेंट ले जाता है देन 10 स्क्वायर एमएम योर मल्टी स्टैंड कॉपर केबल शुड बी यूज्ड. वो 35, 16 एंड 10. 35 अकेला ध्यान रख दीजिए, इट इज डुप्लीकेट, दो वायर लगाना है.
अर्थ से फर्स्ट एमईबी को आपको 35 स्क्वायर मम दो वायर लगाना है, दो तारें लगाना है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड फर्स्ट एमईबी से एसईबी को 16 स्क्वायर मम, एंड एसईबी से अगर आपको इक्विपमेंट को कनेक्ट करना है तो 10 स्क्वायर मम वायर शुड बी प्रोवाइडेड. ओके, दिस यू शुड इंश्योर. अगर आपका पट्टी, आपका बस बार का पट्टी है ना, वो फर्स्ट एंड सेकेंड रो में है. फर्स्ट एमईबी का पट्टी देखिए, 300 × 25 6 यहां भी आपको 120 × 25/6. नेक्स्ट डिफरेंट वैल्यू ऑफ अर्थ्स फॉर डिफरेंट इक्विपमेंट. दिस इज एज पर आई हैव सीन ऑल अवर सर्कुलर्स एंड एवरीथिंग. बट हियर ही हैज गिवन ओनली वन डाउट आई एम हैविंग. ओएफसी इंस्टॉलेशन एट वन बुक हैज गिवन एज 1 ओम्स, वेदर इट इज करेक्ट और नॉट आई एम हैविंग डाउटफुल. Correct, sir. And we have to ring earthing, and we have to increase more number. Ring means normally we'll think that only 4 earths, but in some locations we are providing even 6 number of earths also to get a good earth. Yeah, that you can do. There's not 6 number of earths. Yes, sir. We can increase. Just now you are told one point, no, sir. Just now you are told one point, that is the horizontal earth. Horizontal earth also will give a good earth resistance that you are repeated. Just 10 minutes back only you are told that point. Yes, correct. If you provide a horizontal earth in that earth rod, if you provide this graphite powder, then earth value will get enhanced. Earth resistance will get reduced. But anyway, some of the trainee is having one of the trainee is having some practical experience that without earth compound, maintenance free compound, it is good as compared to maintenance free compound. Anyway, sir, actually, some cases we are getting this duplicate material. Instead of a graphite powder, they are giving only the charcoal powder. Some duplicate material contractors are supplying. So the best item to check this graphite powder is, let them take a multimeter, keep the multimeter 2 ends, then they should get the continuity, sir. Immediately they will get a buzzer. That means it is having a good conductivity. Means you are telling me in a cement bag, for example, you are having. Yes, sir. Okay. Just like a conductor, we can measure. Yes, sir. Okay. This practical yes, we can measure, not sir. Until now. Yes, sir. That one. Sir, what is horizontal earth, sir? Horizontal earth means the connectivity between two earth rods. Again, we are drawing some wire, no? Wire or the strip, flat copper or GI. Flat wires we will draw between two earth pits. We will dig a 50 centimeters trench. In the trench, we will put this strip, copper strip. That is horizontal earth. If there is no possibility of going for vertical earthing, I told they can go for horizontal earthing also. Yes, sir. Sir, actually, in olden days, micro stations, we used to put this only, sir. Horizontal earthing only. This one, sir. This is a horizontal earth thing. And this horizontal earth is totally covered with the graphite powder. These are all the abbreviations we are having for all your lightning and lightning, and even for all your earth also, we are having some abbreviations. You can just have a check of all your SPDs and SPDs. All abbreviations are there in this. Sir, excuse me. Any clarification of doubts? Any clarification you require? VF repeater stations and cable hut mein 10 ohm required na sir, earth rail. Hello? Sir? No, 10 ohms earthings are basically meant for electrical earthing systems. Okay. Please remember, 10 ohms earth resistances are meant for surge protection devices and electrical earthing systems. Whereas for telecommunication setting, it will be 5 ohms, 2 ohms, sir, and 1 ohm. Telecom ke liye nahi hai, sir. Telecom ke liye nahi hai. 10 ohms telecom ke liye nahi hai. Electrical ke liye. Telecom less than 1 ohm chahiye, sir. Telecom ke liye less than 1 ohm.
Any other doubts regarding LPD and SPD? Excuse me, sir. सर वो माय डाउट वाज 8 फीट से लेके मेन इक्विपमेंट बस बार तक जो ले जाएंगे जैसे जो ग्राफाइट पाउडर देके मेरा ये सर ये लॉजिकल सवाल ये है कि अगर सर जो ग्राफाइट पाउडर का जो कंडक्टिविटी है उससे जो हमारा कॉपर टाइप कंडक्टिविटी बहुत बढ़िया है तो अगर डायरेक्टली हमें अगर एमईबी को लेके अर्थ बस एमईबी से लेके अर्थ फीट के बीच में अगर डायरेक्टली कनेक्टिविटी कर देंगे इंस्टेड ऑफ जो हमारा जो आर्थ रेस्ट ज्यादा बेस्ट होगा नहीं भाई इसी नाउ यू आर टॉकिंग ओनली अबाउट द कॉपर बट व्हाट अबाउट इफ कॉपर सर नहीं गोपाल राव इफ वांट यू कैन क्लेरिफाई द पॉइंट नो इज टेलिंग दैट Instead yes, of, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Horizontal yes, copper tape, whatever you provided, it will without compound. If you put, you'll be very good. I told that sir, yes, sir. Once the compound Correct, is there, I will effective conductivity. Yes, sir. I will clarify, sir. Oh. For engineer here, what you are telling is correct. But here, why we are adding one more time this graphite powder? Basically, that cement powder is a graphite powder. Graphite powder is a very good conductor. The advantage of the graphite powder is for conductivity as well as by in that again you are having the cement. That cement will absorb the moisture content and that moisture content will retain in for a period of minimum of 6 months to 8 months. Thereby the conductivity will be increased. So providing graphite powder is very expensive. Again you have to procure more number of bags. So without graphite powder, if you are able to provide, that is very good, no problem. But some locations, it is very difficult to get the earth resistance even below 2 ohms. Luckily, in the theoretical classes, everywhere we are telling we have to connect below 1 ohm earthing system. But dear engineers, in field, it is very difficult to get below 1 ohm earthing system. We have to struggle a lot. So that is why, instead of struggling with 1 ohm earth, what you do, suppose you are getting 2 ohms or 3 ohms, don't worry. Only thing is, please procure more number of graphite powder. Each packet you will get 10 kgs. That graphite powder, dig the trench of minimum 50 centimeters to 1 meter. Don't pour the powder on the top of the earth pit. No use of that. At least you have to dig the trench. You prepare a pit for 50 centimeters minimum. Excuse me, sir. Just one question, sir. One second, sir. Let me finish off this. Dig the pit up to 1 meter, then pour in that, then close the trench. Then earth resistance will be decreased. Now you ask me, sir. What is your doubt? Sir, अपने telecom में sir two types equipment है sir. जैसे AC based equipment sir और DC based equipment है sir. तो दोनों की अर्थिंग सेम रखना चाहिए या अलग अलग रखना चाहिए? No. Basically, AC earthing, DC earthing, normally it is a colloquial word. Basically, AC earthing means it is a protective earthing. Technically speaking, it is a protective earthing. And DC earthing means it is a system earthing. System earthing. So these two are two separate earths. Never these two should be made parallel. Never. That means charger frame and positive of the battery should not be connected parallel at any point of time. But here I will tell you one guideline issued by Central Railway, Western Railway and Southern Railway CCEs. You can charger body and positive of the 48 ohms DC, you can make parallel. They have given a guideline. But second point, very clearly they have mentioned what they said. The guideline, we have the point. At that time, this charger body should not get connected to AC main set. One last question, sir. Please. अगर सर आरी एरिया है और अगर उसमें क्वाड में हमने सीट आर्मर में अर्थिंग दी है तो उसे क्या अपने इक्विपमेंट में दे सकते सेम अर्थिंग को पैनल कर सकते That is a very, very dangerous practice. Never connect RE, what is a 6-quad cable earth to any equipment earth. Your equipment yes, will fail. It is very dangerous. Yes, sir. Yes. Okay, sir. Any other doubts? Yes, sir. Gopalagar. Sir. Actually, morning we told we want to show something
So you want to show something, sir? Okay, sir. Just half an hour. They are interested. Okay, sir. Okay, sir. This is Anandam. Morning we took this OIP subject. We want to show simple configuration so that you can practice there before coming to reset for practical purposes. Okay, are you ready? Hello? Yes, sir. Okay. Just whoever is interested, they can just go through just for 20-30 minutes, we'll show. So why? Because this is... Yes, sir, ISDN or yes, sir, जो BOIP exchange का अपना ये करेंगे, मतलब दोनों merge करेंगे. Okay, just Gariya, I'll start. Just Gopal Rao. Gopal Rao, Gopal Rao, can you transfer host to Gariya? Gopal Rao. Hello? Sorry. Okay, sir. Good night. Okay, sir. Gopal Rao garu. Gopal Rao garu. Unka paas hai host. Gopal Rao. Isme se call kijiye. Hello, Anandam. Hello. Sir. Are you getting my voice? No, just a minute. I just want to tell address all trainees. Okay, sir. Just this. Some of you, I think today Ahir is not there, na? Parshuram Ahir. Parshuram Ahir, he has asked for one day leave. So, Northern Railway, I think he belongs to which railway? Ahir? Parshuram Ahir? वेस्टर्न रेलवे ना वेस्टर्न के है कोई सर ईस्टर्न का कंकन कुमार गुंडी बोल रहा है नहीं नॉट ईस्टर्न वेस्टर्न रेलवे वेस्टर्न सॉरी रेलवे आई थिंक सुनील भारती इज देयर सुनील भारती यस ओके टुडे ही इज नॉट देयर ना परशुराम आहिर इज नॉट देयर बट आई थिंक आई वाज सीइंग दैट यू आर ऑल अदर्स आर प्रेजेंट अनिल शुक्ला प्रभाकर घोष and yes, Sunil sir. Bharti all three of you are available na yes sir because he is the person who is sending attendance to me daily Parshuram Ahir he is on CL so I think I saw your roll numbers Anil Shukla Prabhakar Ghosh and Sunil Bharti okay so all of you are there now yes sir okay then again some of the people Eastern Railway ईस्टर्न रेलवे कंका आप बोल रहे थे ना कंकन सर कंकन कुमार गुंडरी बोल रहा है सर हाँ आपका रेलवे का एक जो है अभी भी जो रोल नंबर लिख के नहीं आते हैं आप दे दिया सर 7 6 7 8 11 12 नहीं भाई सुप्रतो घोष ही डज नॉट नो रोल नंबर के साथ आना नहीं जानते हैं क्या रोल नंबर के साथ सर नहीं रोल नंबर लिख के नहीं आते हैं ना सुब्रत घोष जो हैं आप उनको समझा दीजिए हाउ ही शुड कम पार्टिसिपेट कौन जी बोलो थोड़ा सा